بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا فقال النبي صلى الله عليه وسلم تركت فيكم أمرين لن تضلوا ما تمسكتم بهما أبدا كتاب الله وسنتي اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد نام محمد سے دلوں کو سرور ملتا ہے نام محمد سے دلوں کو سرور ملتا ہے نگاہ فکر کو تازہ شعور ملتا ہے نصیب کیسا بھی ہو واسطہ احمد کا دے کے نصیب کیسا بھی ہو وسیلہ محمد کا دے کے خدا سے جو بھی مانگے ضرور ملتا ہے۔ معزز علماء کرام، میرے نہایت واجب احترام بزرگوں، مسلک آل و سنت و جماعت سے تعلق رکھنے والے بزرگ نوجوان دوستوں اور بھائیوں، ہماری آج کی ٹنڈو آدم میں یہ تیسری سرانہ قرآن و سنت کانفرنس ہے۔ میں کوشش کرتا ہوں کہ ہر کانفرنس میں آنے کا اہتمام بھی کروں اور ہر آنے والی کانفرنس میں آپ کی خدمت میں نئے دلائل بھی پیش کروں۔ میں نے آج بھی آپ کی خدمت میں مسلک آل و سنت و جماعت احناف دیوبند کو دلائل کے ساتھ پیش کرنا ہے۔ اللہ رب العزت مجھے دلائل کے ساتھ اور اخلاص کے ساتھ بات کہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ بات سمجھ آئے تو حفظ اللہ مجدہ ہم سب کو قبول کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہماری کانفرنس کے عنوان میں دو لفظ ہیں، نمبر ایک لفظ قرآن اور نمبر دو لفظ سنت۔ ہم قرآن بھی مانتے ہیں، ہم سنت بھی مانتے ہیں اور ہم حدیث مبارک بھی مانتے ہیں، لیکن عنوان اپنی کانفرنس کا ہم قرآن و سنت رکھتے ہیں۔ ایک قرآن کریم ہے اور ایک سنت پیغمبر ہے۔ اگر یہ کہا جائے کہ یہاں پر دو چیزیں ہیں، ایک چیز کا نام کلام خداوندی ہے اور ایک چیز کا نام کلام پیغمبر ہے، ایک کلام اللہ رب العزت کا ہے اور ایک کلام اللہ کے پیغمبر کا ہے، ہمیں کلام اللہ کی بھی ضرورت ہے اور ہمیں کلام پیغمبر کی بھی ضرورت ہے۔ اللہ رب العزت کے کلام کو قرآن کہتے ہیں اور پیغمبر کے کلام کو حدیث کہتے ہیں، اور ان میں آخری وہ احادیث جن پہ عمل کرنا ہو اسے سنت کہتے ہیں، لیکن سنت مستمد ماخوذ اور نکل کی حدیث سے ہے۔ اس لیے قرآن پیغام خداوندی کا نام ہے
और हदीस पैगंबर मुस्तफ़ा का नाम है। हम कुरान करीम भी मानते हैं और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलाम भी मानते हैं। एक अल्लाह का कलाम जो पैगंबर की ज़ात से मिलता है और एक पैगंबर का कलाम जो सहाबा की ज़ात से मिलता है। तो फिर मैं उनवान समझाने के लिए दो लफ्ज़ों में बात करूँगा। हमारे आज के इश्तिहार का उनवान कुरान और सुन्नत है, लेकिन इसको समझाने के लिए मैं दो लफ्ज़ इख्तियार करता हूँ। नंबर एक, नबी और पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये नबी नुमाइंदा खुदा है और सहाबी नुमाइंदा मुस्तफ़ा है। नबी को नुमाइंदा खुदा कहते हैं और सहाबी को नुमाइंदा मुस्तफ़ा कहते हैं। अगर अल्लाह की बात लेनी हो तो पैगंबर से मिलती है, अगर पैगंबर की बात लेनी हो तो सहाबी से मिलती है। यूं कहें कि कलाम खुदा को मुस्तफ़ा से लेना है जो नुमाइंदे खुदा है, और कलाम मुस्तफ़ा को असहाब से लेना है जो नुमाइंदे मुस्तफ़ा है। एक नुमाइंदे खुदा है और एक नुमाइंदे मुस्तफ़ा है। हम नुमाइंदे खुदा भी मानते हैं और नुमाइंदे मुस्तफ़ा भी मानते हैं। नबी को नुमाइंदे खुदा कहते हैं, सहाबी को नुमाइंदे मुस्तफ़ा कहते हैं। पहले इन दो लफ्ज़ों के दलाइल समाप्त फरमाएं। हम नबी को नुमाइंदा खुदा और सहाबी को नुमाइंदा मुस्तफ़ा किस दलील की बुनियाद पर कहते हैं? अल्लाह का नबी नुमाइंदा खुदा है, इसकी दलील बड़ी आसान है। कुरान करीम में है, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं, और रसूल का माना नुमाइंदा और कासिद है। इसलिए हमने नबी को नुमाइंदा खुदा माना है और सहाबी को हमने नुमाइंदा मुस्तफ़ा माना। इसलिए कि जिस तरह अल्लाह के नबी के लिए लफ्ज़ रसूल आया है, नबी के सहाबी के लिए भी लफ्ज़ रसूल आया है। उसको रसूल खुदा कहा, इसे रसूल मुस्तफ़ा कहा। मैं हदीस मुबारक आपकी खिदमत में पेश करता हूँ। अगरचे इस हदीस मुबारक को और कई मसाइल में बुनियाद बनाकर पेश किया जा सकता है, लेकिन मैं आज नुमाइंदे खुदा और नुमाइंदे मुस्तफ़ा पे बतौर दलील के पेश करता हूँ। हजरत माज रजी अल्लाह अन्हु को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यमन में अपना आमिल और मुअल्लिम बना के भेजा, तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जाती दफ़ा हजरत माज से पूछा, इन आरदला का कदम मतब या माज, ऐ माज, जब लोग आपसे फैसला कराने के लिए आए और आपसे मसला पूछे तो आप इन लोगों का मसला कैसे हल करेंगे, जवाब कहाँ से देंगे? हजरत माज ने अर्ज किया, अक्जी भी किताबुल्ला, ऐ अल्लाह के पैगंबर, में फैसला किताबुल्ला से करूँगा, मसले का जवाब कुरान से दूंगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, फ़इल्लम तजिद, ऐ माज, अगर तुझे जवाब किताबुल्लाह में ना मिले फिर जवाब कहाँ से देगा? मैं नुक्ता उलमा के लिए अर्ज़ करता हूँ और तलबा के लिए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह नहीं फरमाया फ़इल्लम यकुन, फरमाया फ़इल्लम तजिद। इल्लम यकुन का माना और होता है और इल्लम तजिद का माना और होता है। अगर फरमाते इल्लम यकुन, इसका माना यह था, अगर कोई मसला किताबुल्लाह में मौजूद ना हो तो फिर क्या करोगे? हज़रत ने फरमाया फ़इल्लम तजिद, हो सकता है मसला किताबुल्लाह में मौजूद हो मगर तुम्हें ना मिले तो फिर क्या करोगे? पता चला कि मसला किताबुल्लाह में होता है, कभी एक कुछ देने को मिलता है और दूसरे को नहीं मिलता। हजरत माज ने अर्ज किया, इस सुन्नत रसूलुल्लाह, अल्लाह के पैगम्बर, में आपकी सुन्नत से फैसला करूँगा। इस पर भी नुक्ता ज़ेर-ए-निशीं फरमाएं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सवाल के जवाब में हजरत माज ने यह नहीं कहा, अगर मुझे किताबुल्लाह से न मिला तो मैं फैसला हदीस पैगंबर से करूँगा, फरमाएं अगर मुझे किताबुल्लाह से मसला न मिला तो मैं फैसला सुन्नत पैगंबर से करूँगा। पता ये चला हदीस मुबारक दलील तो बनती है, हदीस मुबारक पेश तो करते हैं, लेकिन अगर इख्तलाफात का मसला हो, इख्तलाफात का हल हदीस कम है और सुन्नत ज़्यादा है। इस हजरत माज ने फरमाया,
سنت پیغمبر کا سہارا دوں گا. آپ دو تین فرق ذہن نشین فرما لیں, ہے تو مستقل عنوان حدیث اور سنت میں فرق کیا ہے, لیکن کیونکہ بات چل پڑی میں تھوڑی سی بات کہتا ہوں. ہم بات نبی کی سنت کی کرتے ہیں اور بعض لوگ بات حدیث کی کرتے ہیں. ہم سنت کی بات کیوں کرتے ہیں, میں اس پہ بات کروں گا. کوئی دوسرا حدیث کی بات کیوں کرتا ہے, اس کا جواب اس کے ذمے ہے, ہمارے موقف کا جواب ہمارے ذمے ہے. تین فرق حدیث اور سنت میں آپ بنیادی طور پہ, بلکہ یوں کہہ لیں فرق تو کئی بنیں گے, میں اگر پانچ فرق کروں تو پھر بھی کم ہو جائیں گے. بنیادی فرق آپ سمجھیں. نمبر ایک فرق, حدیث منسوخ بھی ہوتی ہے اور حدیث ناسخ بھی ہوتی ہے, لیکن سنت منسوخ نہیں ہوتی, سنت ہمیشہ ناسخ ہوتی ہے. منسوخ اور ناسخ کا مطلب کیا ہے, جس پر عمل کی مدت پوری ہو جائے اسے منسوخ کہتے ہیں اور جس پر عمل کی مدت شروع ہو جائے اسے ناسخ کہتے ہیں. آپ نے شناختی کارڈ پہ دیکھا ہوگا ایک لفظ ہوتا ہے تاریخ ہجرا اور ایک ہوتا ہے تاریخ تنسیخ. تاریخ تنسیخ کا معنی کہ یہ کارڈ کب منسوخ ہوگا, یہ اس تاریخ کے بعد اس پہ عمل نہیں ہو سکتا. تو جو چیز جس پر عمل کی مدت پوری ہو جائے اسے منسوخ کہتے ہیں اور جس پر عمل کی مدت شروع ہو جائے اسے ناسخ کہتے ہیں. حدیث میں ناسخ اور رجوع کی بات چلتی ہے, لیکن سنت میں ناسخ اور منسوخ کی بحث نہیں چلتی. دوسرا فرق ذہن نشین فرمائیں, حدیث میں صحیح ضعیف اور موضوع پر بحث ہوتی ہے. یہ حدیث ضعیف ہے, یہ حدیث موضوع ہے, یہ صحیح ہے. حدیث میں موضوع ضعیف اور صحیح کی بحث چلتی ہے, لیکن سنت میں موضوع ضعیف اور صحیح کی بحث نہیں چلتی. حدیث کبھی ضعیف ہو سکتی ہے, کبھی موضوع ہو سکتی ہے, لیکن سنت ضعیف اور موضوع نہیں, ہمیشہ صحیح ہوتی ہے. تو یہ بحث حدیث میں تو چلا کرتی ہے, لیکن یہ بحث سنت میں کبھی نہیں چلا کرتی. میں فرق بتا رہا تھا, حدیثوں میں بعض احادیث ایسی ہوتی ہے کہ جن پہ عمل کرنا جائز نہیں ہوتا, لیکن سنت ایک بھی ایسی نہیں کہ جس پر عمل کرنا جائز نہ ہو. آپ کہیں گے ایسی حدیثیں بھی ہیں کہ جن پر عمل کرنا جائز نہیں, میں کہتا ہوں ایک نہیں ہزاروں حدیثیں, ایک دو کی بات نہیں کرتا, ہزاروں حدیث ایسی ہیں کہ جن پر عمل کرنا جائز نہیں ہے. سنت ایک بھی ایسی نہیں کہ جس پر عمل کرنا جائز نہ ہو. آپ کہیں گے کوئی ایک دو مثال دے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیک وقت نو بیویاں اپنے نکاح میں رکھی, یہ حدیث ہے یا سنت؟ بولو حدیث ہے. تو کوئی بندہ چار سے زیادہ بیویاں نکاح میں رکھ سکتا ہے؟ اب دیکھو حدیث سے ثابت ہے چار سے زیادہ بیویاں نکاح میں رکھنا, لیکن چار سے زیادہ بیویاں نکاح میں رکھنا سنت تو نہیں ہے نا. اس حدیث پہ عمل کرے گی تو عمل کرنا جائز ہی نہیں ہے. تو بعض احادیث تو وہ ہے کہ جن پہ بندہ عمل کرے تو جائز ہی نہیں ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ مکرمہ سے مدینہ منورہ ہے, اللہ کا حکم یہ ملا آپ نے نماز پڑھنی ہے اور وہ بیت المقدس کی طرف کرنا ہے, اور بعد میں حکم آ گیا نماز پڑھے تو وہ کعبہ کی طرف کرے. بیت المقدس طرف منہ کر کے نماز پڑھنا یہ بھی حدیث ہے, بیت الحق طرف منہ کر کے نماز پڑھنا یہ بھی حدیث ہے, لیکن بیت المقدس کی طرف منہ کر کے نماز پڑھنا اس حدیث پہ عمل کرنا اب جائز نہیں ہے کیونکہ یہ حدیث منسوخ ہو گئی ہے. تو بہت ساری حدیثیں وہ ہیں کہ جن پر عمل کرنا جائز نہیں ہے, لیکن سنت آپ کوئی ثابت نہیں کر سکتے کہ جس پر عمل کرنا جائز نہ ہو. اور چوتھا فرق ذہن نشین فرمائیں, بعض احادیث وہ ہیں کہ جن پہ عمل کرنا ممکن نہیں ہے, لیکن سنت ایک بھی ایسی نہیں کہ جن پر عمل کرنا ممکن نہ ہو. آپ کہو گے وہ کون سی حدیث کہ جن پر عمل کرنا ممکن نہیں ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بیت المقدس سے لے کے عرش تک کے ہیں, یہ قرآن کریم میں پوری بات تفصیل نہیں ہے. حضور کا مکہ مکرمہ سے لے کے بیت المقدس تک جانا یہ تو قرآن کریم میں ہے, سبحان الذی اسرا بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى. لیکن حضور کا مسجد اقصا جب اوپر عرش تک جانا یہ تفصیلات حدیث میں ہے. اب نبی کا عرش پہ جانا حدیث میں تو ہے, لیکن نبی کا عرش پہ جانا سنت نہیں ہے. اب اگر کوئی بندہ کہ حضور عرش پہ گئے ہیں تو میں نے بھی جانا ہے, یہ جا تو نہیں سکتا. اگر مسجد کے مینار کے اوپر جانے کی کوشش کرے گا یہ نیچے تو آ سکتا ہے, اوپر نہیں جا سکتا,
हदीस मुबारक में मौजूद है, लेकिन कोई बंदा कहे कि मैं भी इशारा करूँ वो दो टुकड़े हो जाए, ये मुमकिन नहीं है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो आप कुएं में फेंका वो मीठा हो गया, तो बंदा कहे कि मैं भी लुआब फेंकूँ तो मीठा हो जाए, ये मुमकिन नहीं है। खल्क की आदत का मामला और होता है। तो देखिए इन हदीस पर अमल करना मुमकिन नहीं है। और पांचवा फर्क जिन नशीब फरमाए, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुन्नत पर अमल करने का हुक्म दिया है, लेकिन पैगंबर ने हदीस पर अमल करने का हुक्म नहीं दिया। मैं बता रहा था कि कितने फर्क मौजूद हैं हदीस मुबारक और सुन्नत में, इसलिए हम अपना नाम आल सुन्नत तो रखते हैं लेकिन अपना नाम आल हदीस नहीं रखते। खैर ये तो उनवान बिल्कुल अलग है, मैं दरमियान में इशारे दूंगा कई एक मजामीन को समेटने और समझाने के लिए। हजरत माद रजी अल्लाह से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, इल्लम तजिद, अगर मसला किताबुल्लाह में न मिले तो फिर क्या करोगे? हजरत माज ने अर्ज किया, मैं सुन्नत रसूलिल्लाह, मैं नबी की सुन्नत से फैसला करूंगा। हजरत माज से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर पूछा, फिर इल्लम तजिद, अगर तुझे कोई फैसला मेरी सुन्नत में न मिले तो फिर क्या करोगे? फिर क्या करोगे? हजरत माज रजी अल्लाह ने अर्ज किया, आज ताहिद मेरा ही अल्लाह के पैगंबर का अपनी राय से इस्तेहाद करूंगा। यहाँ पे मुक्ता जी नशीब फरमाए, आज बहुत सारे लोग इतराज करते हैं कि इमाम आजम अब हरीफा को फला आलिम ने साहिब राय लिखा है। मैंने कहा जो साहिब राय न हो मुज्तहिद हो नहीं सकता, मुज्तहिद वही होता है जो साहिब राय हो। आपको के दलील क्या है? अतमाने का आज ताहिद मेरा ही अल्लाह के पैगंबर में अपनी राय से इस्तेहाद करूंगा, जो साहिब राय न हो वो मुज्तहिद हो नहीं सकता, और जो मुज्तहिद होता है उसका साहिब राय होना जरूरी है। इसलिए अगर अल्लामा इमाम साहब के बारे में लिखे वो साहिब राय है तो ये गलत बात हो, तो हदीस से साबित है कि मुज्तहिद साहिब राय होता है। आज ताहिद मेरा ही जो बात आपने सुनी है मैं वो नहीं कह रहा, मैंने वो नुकते अर्ज करने जो उमूमन आपके लिए मेरे होंगे। हजरत हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत माज के सीने पर हाथ रखा, हजरत माज के सीने पर हाथ रखा, फज़ा यदो अला सदरी, हजरत माज के सीने पर हाथ रखा। जरा इसमें नुकता समाप्त फरमाए, हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बारे में आपने हदीस मुबारक में पढ़ा है, अगर कोई हदीस की किताब न मिले तो फजाइल अमाल उठा के देख लें, फजाइल अमाल में आपको मिल जाएगा। ये मेरा उनवान आज का नहीं है, ये मेरा उनवान खत्म बुखारी का है। कभी इस मौके पर मौका मिला तो फिर मैं आपको अर्ज करूंगा कि बाज़ उनवानात ऐसे हैं जो इमाम बुखारी ने नकल किए हैं लेकिन सही बुखारी में हदीस नहीं है, उनवान इमाम बुखारी ने सही बुखारी में नकल किया है, हदीस बुखारी में नहीं है, वो हदीस फजाइल अमाल में मौजूद है। इसके सबूत तो मेरे जिम्मे है ना, इमाम बुखारी उनवान कायम करते हैं, मसला बयान करते हैं, हदीस नकल नहीं करते, वो हदीस कहाँ मिलती है? वो हदीस फजाइल अमाल में मौजूद होती है। अब बताओ जो हदीस बुखारी में भी नहीं अगर फजाइल अमाल में मिली है तो फिर फजाइल अमाल की कदर करनी चाहिए ना कदरी करनी चाहिए? मैं एक मिसाल दे देता हूँ कि उलमा को उलझन ना हो, मैं इस उलझन को दूर करता हूँ। बात रात बहुत नेक और मुखलिस होते हैं, वो मेरे सामने तो बात नहीं करते, मेरे जाने की बात थी वो ये शुरू करते हैं, मुझे इससे डर लगता है कि गीबत का उनको गुनाह ना मिले, इसलिए मैं वजाहत कर देता हूँ। एक एक दलील पेश करता हूँ। हजरत इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने किताब अन्निकाह के आखिर में बाब कायम किया है, पर मैं बाबुन कौलुर रजुल लिसाहिबिही अलअरस्तुमुल लैलता, हजरत इमाम बुखारी ने बतानुर रजुल इब्नातो फिल खासरत इंदल किताब, ये इमाम बुखारी ने बाब कायम किया। फिर आगे हदीस मुबारक बयान हुई है, अभी का हदसना मोहम्मद इब्न यूसुफ قال اخبرنا مالك عن عبد الرحمن بن القاسم عن ابيه عن عائشه قالت اعطبني ابو بكر فجاءتني بيدي في خاصلتي فلا يمنعني من التحرك الا مقام رسول الله صلى الله عليه وسلم ورسول الله فخذي امام بخاري کتاب النکاح کے اخر میں حدیث لایا۔ اب امام بخاری نے دو مسئلے بیان کیے، ایک مسئلہ بیان یہ کیا، کیا آپ کوئی بندہ اپنے ساتھی سے پوچھ سکتا ہے کہ رات بیوی کے پاس یہ تھے؟ نمبر دو مسئلہ، کیا باپ اپنی بیٹی کو سزا دے سکتا ہے؟ مسئلے دو بیان کیے ہیں، باپ بیٹی کو سزا دے سکتا ہے، اس پر امام بخاری حدیث لائے ہیں۔ کوئی دوست سے پوچھ سکتا ہے کہ رات گھر والوں کے پاس یہ تھے؟ اس پر امام بخاری حدیث نہیں لائے، اور یہ حدیث فضائل اعمال میں موجود ہے۔
किताब की तारीफ आप कराएंगे, उसका नाम फजाइल अमाल है। जो किताब मैं पेश करूंगा उसका नाम फजाइल दलाइल है। फजाइल अमाल भी जरूरी है, फजाइल दलाइल भी और दलाइल अमाल भी जरूरी है, इसलिए कि दो काम हमारे जिम्मे है। नंबर एक काम उम्मत को ईमान और अमाल पे लाना, नंबर दो उम्मत के ईमान और अमाल को बचाना। ईमान और अमाल पे उम्मत फजाइल से आती है और उम्मत का ईमान और अमाल दलाइल से बचता है। इनको ईमान पे लाना भी जरूरी है और इनके ईमान को बचाना भी जरूरी है। ईमान पे लाने वाली मेहनत वो फजाइल वाली है जो तबलीगी जमात करती है, ईमान बचाने वाली मेहनत वो दलाइल वाली है जो इत्तेहाद अहले सुन्नत वल जमात करती है। वो मेहनत भी ठीक है, ये मेहनत भी ठीक है, तो दोनों में तोड़ तो नहीं है, तोड़ते नहीं, दोनों में तोड़ तो नहीं है ना। हाँ, ये आप क्या तो मुझको लंबा हो जाएगा ना। मैं जब तलंबे बराइमेंट के मराकज में जाता हूँ, उन मराकज में सारे बयान करता हूँ, और मैं कभी साथियों के तकल्फे में कहता हूँ जितना मुझे रायगढ़ से मुतलता शाखों में बयान करने में सहूलत होती है, इतनी शायद किसी मदरसे में सहूलत होती हो। अल्लाह को जजाय खैर अता फरमाए। जितनी मोहब्बत से दलाइल ये सुनते हैं शायद किसी और जाकर जगह पे मुझे मौका मिलता हो, क्योंकि मेरी ख्वाहिश होती है कि मेरे बयान में नारा ना हो, सन्नाटा हो, खामोशी हो, और ये मिजाज जो कि तबलीग वालों का है तो मुझे वहाँ बात करने बड़ी आसानी होती है। मैं मुल्क से बाहर दौरों पर जाऊँ तो मेरी ख्वाहिश होती है कि मेरा मेज़बान को तबलीग वाला बने। साथी कहते हैं क्यों, मैंने कहा वो खिदमत खूब करते हैं और सवाल ज़्यादा नहीं करते, तुम सवाल ज़्यादा करते हो, खिदमत नहीं करते। वो इकराम को भी समझाया हुआ है, हमारे इकराम में लगे रहते हैं और बहस नहीं करते, और आप लोग बहस खूब करते हैं इकराम नहीं करते, इसलिए हमें उनके यहाँ उनको मेज़बान बनाने में सहूलत बहुत होती है। खैर तवज्जो रखें, ये तो सिमरन बात आ गई, मैं बता ये रहा था, मैं नुक्ता सामने लगा था। हजरत मआज रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तवज्जो सीने मुबारक पे हाथ रखा, मैं एक हदीस दूसरी देने लगा। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ की है, या रसूल अल्लाह हदीस पढ़ता हूँ भूल जाती है, मेरा दिल करता है मेरा हाफ़ज़ा मजबूत हो जाए, हदीस से मुझे याद रहे, जरा नुक्ते पे गौर करना। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अपनी चादर फैलाओ। हज़रत अबू हुरैरा ने चादर फैलाई, हजूर पाक ने चादर पे हाथ मुबारक फेरा और फरमाया इस चादर को सीने से लगाओ। हज़रत अबू हुरैरा के साथ मामला और है, हज़रत मआज के साथ मामला और है। हज़रत अबू हुरैरा की चादर पे हाथ और चादर को सीने से लगाया, हज़रत मआज की चादर पे नहीं मआज के सीने पर हाथ लगाया, तो उनके सीने पर हाथ बवास्ते चादर लगा है, इनके सीने पर हाथ बिला वास्ता लगा है। उसकी वजह यह है हजरत मआज को फकीह कहते हैं, हजरत अबू हुरैरा को मुहद्दिस कहते हैं। फकीह की जरूरत और होती है, मुहद्दिस की जरूरत और होती है, फकीह की जरूरत और होती है, मुहद्दिस की जरूरत और होती है। मुहद्दिस की इतनी जरूरत है कि मेरा दिमाग मजबूत हो, हाफ़ज़ा मजबूत हो और चीज महफूज रह जाए, लेकिन फकीह की सिर्फ ये जरूरत नहीं है। फकीह की जरूरत क्या है, हदीस महफूज भी रहे और मुझे शरे सदर भी हो ताकि इससे मैं मसला निकाल सकूं। जब तक बंदे को शरे सदर ना हो तो बंदा हदीस से मसला निकाल नहीं सकता, और जब शरे सदर हो तो फिर बंदा मसले को निकालता है। मैं आज कल एक जगह पे बयान था बामिफ्ताउलूम में हैदराबाद, तो मैंने उनसे कहा था कि तबलीग वाले एक जुमला बोलते हैं, तुम पूछोगे ना दलील क्या है, ये दलील तुम्हें इनसे नहीं मिलेगी, दलील तुम्हें हमसे मिलेगी। साथी कहते जी कौन सा, मैंने कहा रायगढ़ वाले कहते हैं अल्लाह हम पर हमारे काम को खोल दे, पूछो दलील क्या है, कहते हैं नहीं पता, क्यों कहते हो, काजी बुजुर्गों ने कहा। मुझसे साथी कहते दलील क्या है, मैंने कहा कुरान करीम में है, कहते हैं कहाँ लिखा है, मैंने कहा इश्रह अली सदरी, इश्रह अली सदरी का माना क्या है, अल्लाह मुझ पर मेरे काम को खोल दे, इसी का नाम तो शरह सदर है ना। मैंने कहा वो कुरान करीम है जिनका जुमला ही चलता है, जिनका तर्जमा चलता है। अल्लाह मेरी बातों को समझने की तौफीक अता फरमाए। मेरी ख्वाहिश बहुत होती है कि बहुत सारे मकाम पर साथी मसाइल पूछे और हमारे काम की तरतीब पर चिटे दे। वफाक का मिसाल बनात का निशान मौजूद है, साथी कहते दलील क्या है, मैं कहता हूँ हदीस में है, जब उसमें मैं हदीसें पढ़ता हूँ उनको ताजुब होता है। रिहायशी मदरसे का बनात के जवाब मौजूद है, मैंने कहा मौजूद है, कहते दलील क्या है, मैंने कहा पुरानी करीम में है। मैं कराची में था, एक साथी कहते हैं तबलीग वाले माना से रोजा लगाते हैं, दलील क्या है, मैंने कहा कुरान में है, बुखारी में है, मुस्लिम में है, मुझे कहते हैं, मैंने कहा जी है, हमने तो नहीं पढ़ा, मैंने कहा तुमने पढ़ा है, तुमने तवज्जो कभी नहीं की। तो लंबा मेरा मरकज बयान था, तो मैंने बयान में आयत पढ़ी, कुल हादी सबीली अदू बिललाह अला बसीरत अना वमन तबानी
इसलिए हंसते हो, आयत डिग मानो ये अकबड़ी मुनाजर ने, इस पर तुम हंस रहे हो ना, मैंने हंसो मत, आधी आयत तुम्हारी है आधी यह तुम्हारी है, इस पर और हंस पड़े कि इसने क्या बात की है। मैंने कहा तो आप ले लो, अल्लाह तो सिर से मुझे दे दो। कहते जी क्या मतलब? मैंने कहा तुम महाना सरोजा लगा के दावत देते हो, वो तुमसे पूछे महाना सरोजे पे दलील क्या है, तुमने कहा अकाबिल का मामूल है, अकाबिल गलत बात तो नहीं कह सकते, ये कोई दलील तो नहीं है ना, वो तो तुम्हारे काबिल को मुसलमान नहीं समझता जो इतराज करता है, अकाबिल पर इतमाद कैसे करेगा। मैंने कहा महाना सरोजा इस पर दलील क्या है तुम? अब सब तलबा बैठे हैं, किसी के सामने दलील नहीं आ रही। बिलाकर मुझे एक उस्ताद फरमाने लगे आप दलील दे दो, अगर तुमने न दी तुमने चले जाना है, हमारा सर खाएंगे, हमसे दलील पढ़नी नहीं है, तो बेहतर है तुम दलील प्यार करके चले जाओ। मैंने तलबा से कहा तवज्जो रखिए, मैंने इशारा दे रहा हूँ, हमारे तबलीग के दलाल कितने मौजूद हैं, हमारे इलम में नहीं है और हमने अल्हम्दुलिल्लाह इस पर उम्मीद रखी है। आप दुआ फरमाएं, हमारे तस्दीकी सिलसिला जारी है, फजाइल अमान पर हाशिए वाला, इस पर अब साल लगता है, डेढ़ साल मुझे नहीं पता, अगर मुकम्मल हो गया ना लाजवाब काम होगा, फजाइल अमान का मतन और जिस जिस पर इतराज हो उसको हाशिए में उसका जवाब दे दो, ताकि इतराज का जवाब साथ मौजूद हो, अलग किताब उस पर लिखनी ना पड़े। मुझे कहने का दलील क्या है? मैंने कहा कुरान करीम में उतरो दावत हो, कुरान करीम में बल्लिग तबलीग करो, मुदर्रिस दावत तबलीग करता है रोजाना 8 घंटे जो पढ़ाता है, अगर ये दावत और तबलीग नहीं है इससे बढ़कर दावत तबलीग क्या होगी? मौसम 5 दिन मरतबा दिन में अजान देता है, अगर ये दावत नहीं तो और दावत क्या है? खतीब जुम्मे का खुतबा देता है, ये भी दावत देता है, अगर मस्जिद का इमाम दरसे कुरान दे तो ये भी दावत देता है। मामला इनका था कि जो ताजर है, प्रोफेसर है, वकील है, कॉलेज का नौजवान और जिम्मेदार, हुक्म तो इनको भी है, लेकिन ये दावत देगा कैसे? ना तो ये मुदर्रिस, ना ये कारी, ना ये मुअज्जिन, तो ये दावत कैसे देगा? इनके लिए बुजुर्गों ने इस पर मशवरा किया, अब तय क्या हुआ है तवज्जो रखना, पहले हमने सही बुखारी को देखा, नबी पाक सल्लम मेराज की रात 5 नमाजें लाएं, मैं लंबा वाकया बयान नहीं करता, पहले 50 नमाजें फिर आखिर 5 रह गए। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने सही बुखारी में है अपने पैगंबर से फरमाया, मेरे पैगंबर तुम्हारी उम्मत नमाज 5 पढ़ेगी लेकिन अजर हम 50 का देंगे। सही बुखारी मुस्लिम में रवायत मौजूद है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मन साम रमजाना वसिता तक मिन शवाल कान का सियाम दार कुल्ले, जो आदमी रमजान का पूरा माह रोजे रखे, शवाल के 6 रोजे रखे, अल्लाह उसको पूरे साल के रोजों का अजर देता है। 5 नमाजों पे 50 अजर क्यों है? रमजान और शवाल के 6 पर पूरे साल अजर क्यों है? इसकी दलील कुरान करीम में मौजूद है, मन जाता बिल हसना फलो अशर अमसाले है, अगर अमल एक ही देख करोगे अल्लाह 10 गुना इसे अजर अता फरमाएगा। मैंने कहा दलील पे गौर करना, अल्लाह ने फरमाया खुद हो, अल्लाह ने फरमाया बल्ल, ये दावत और तबलीग कितनी करे? 24 घंटे करे तो फिर घर का क्या बनेगा? 24 घंटे अगर ये दावत का काम करे पूरे साल में दुकान का क्या बनेगा? तिजारत का क्या बनेगा? हमारे काबिल ने तय किया हर महीने में 3 दिन ये दावत का काम करे, 3 दिन को 10 से ज़रब दोगे तो ये 30 दिन बनेंगे, महाना 3 दिन का काम करता रहा तो जिंदगी भर दावत का अजर मिलता रहेगा। मैंने कहा देखो दलील तो मौजूद है ना, लेकिन हमने इन दलाइल पे कभी तवज्जो नहीं की। मुझे एक मौली साहब फरमाने लगे, बाज़ुल्मा छेड़छाड़ करते रहते, मुझे फरमाने लगे ये दलील जो तूने दी है ये तो तबलीग वालों के ज़हन में भी नहीं होगी। मैंने कहा सही बुखारी की शर्त आप प्यार करते हैं, ये शायद इमाम बुखारी के ज़हन में भी नहीं होगी, तो ये तर्ज तो मैंने आप लोगों से दरसगाह से सीखा है, कोई अनोखी बात तो नहीं है ना। चले खैर अर्ज कर रहा था हजरत मुआज़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, मैंने कहा ना बहुत सारे मसाइल का ताल्लुक सही बुखारी से है, और मैं कभी कभी साथियों से कहता हूँ आमल आप समझते हैं खतीब है, खतीब है, इससे क्या बुखारी का दरस दिलवाना है? मैंने कहा भी खतीब नहीं है, हम दरसगाह का मुदर्रिस हैं, इस सिलसिले की खिताबत हमारी ज़रूरत है, अगर इस ज़रूरत को पूरा न करते किस तरह उम्मत में अकायद के हवाले से गुमराही चल रही थी, उस गुमराही को रोकने के लिए हम मैदान में निकल के खिताबत को स्टेज से संभाला, ताकि इस आवाम के जो खिताबत का मिजाज है इनको वो भी दो, इनके दलाइल भी दो, इनके जज्बात की तस्कीन भी हो और दलाइल इनकी खिदमत पर पहुँच जाए। मैं जरा अपने मनवान को छेड़ छोड़ के वक्त पर बात बोली हो, अतमान ने कहा या रसूल अल्लाह, फिर मैं इश्तिहाद अपनी राय से कर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके सीने मुबारक पे हाथ रखा, मैंने रुकता अर्ज किया अबू हुरैरा को देखो, हाथ उनकी चादर पे रखा, चादर उनके सीने पे रखी है, लेकिन हजरत अम्मा के सीने पे डायरेक्ट और बिला वास्ता हाथ रखा है, इसलिए अबू हुरैरा मुहद्दिस है, उनकी जरूरतें और है, अम्मा फकीह है और फकीह की जरूरत और है, जहां तक
फकीह की निगाह जाती है, वहां तक मुहद्दिस की निगाह नहीं जाती। फकीह की जरूरतें बहुत ज्यादा थी, मेरे पैगंबर ने मामला इससे बढ़ के किया। मैं इसमें एक मिसाल दे दूं, फकीह की निगाह मुहद्दिस से कहीं ज्यादा है। मुहद्दिस के पास हदीस मौजूद होती है, लेकिन वहां तक निगाह फकीह की मुहद्दिस की नहीं जाती, जहां तक फकीह की जाती है। एक मिसाल से बात फरमाए, बगदाद में एक मसला पेश आ गया। एक खातून को जरूरत पेश आई कि मैयत को गुस्ल देना था, लेकिन गुस्ल देने वाली औरत खुद नापाक वजूद के साथ थी। मसला पेश आया, क्या नापाक वजूद वाली औरत मैयत औरत को गुस्ल दे सकती है? खातून मसला पूछने के लिए मुहद्दिसीन का रुजू करती है और मुहद्दिसीन से मसला पूछा। मुहद्दिसीन फरमाने लगे, हमारे इल्म में ऐसी हदीस नहीं कि जिससे हम जवाज की बात करें। खातून कहने लगी, आपके पास हदीस नहीं है, मुझे तो मसला चाहिए, अब बताओ मैं क्या करूँ। तो मुहद्दिसीन चूंकि वो दयानत वाले मुहद्दिस थे, उन्होंने फरमाया कि अम्मा जी, ये सामने फकीह अबू सौद बगदादी कैसे है, इन मुफ्ती साहब से मसला पूछो, मसला बताना इनका काम है, तुम इनसे पूछो। फकीह अबू सौद बगदादी के पास चली गई, अरे मसला बताए, मैयत औरत को नापाक वजूद वाली औरत गुस्ल दे सकती है? फकीह अबू सौद बगदादी फरमाने लगे, जी हाँ, ये गुस्ल दे सकती है। खातून वापस लौट आई, मुहद्दिसीन ने पूछा फकीह क्या कहता है? फरमाने लगी, फकीह कहते हैं कि गुस्ल दे सकती है, मुझे कोई दलील भी दी है। कारियों ने दलील तो कोई नहीं दी, कहा जाकर उनसे दलील पूछ लेना। उनने फिर दलील पूछने के लिए गई, मुहद्दिस फरमाने लगे, हदीस में मौजूद है और मैयत को गुस्ल दे सकती है। खातून आगे, उनने हदीस बयान कर दी। मुहद्दिसीन फरमाने लगे, हम 6-6 लाख हदीस के हाफिज हैं, ऐसी कोई हदीस तो मौजूद नहीं है, फकीह अबू सौद ने कैसे पेश की है? खातून ने फकीह अबू सौद से पूछा कि आपने किस हदीस की बुनियाद पे फरमाया? हदीस में मौजूद है, नापाक वजूद वाली औरत मैयत और गुस्ल दे सकती है। फकीह अबू सौद बगदादी का दिमाग और निगाह देखना कहाँ तक पहुँचा है। फकीह अबू सौद फरमाने लगे, हदीस मुबारक मौजूद है, इन मुहद्दिसीन के इलम में है, इनको सरदे उसकी उम्र से ज्यादा याद होगी, लेकिन इनकी तवज्जो उसके तर्जमे और माने पर नहीं है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद नबी में इतिकाफ फरमा रहे थे। हुजूर पाक को गर्मी का मौसम है, मस्जिद नबी में है, हाजत महसूस हुई, अपने सर मुबारक को धो ले। हुजूर ने सर मुबारक कैसे धोया? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद नबी में बैठ गए, मुत्तसिल अम्मी आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा का हुजरा था, अपने सर मुबारक को मस्जिद से बाहर निकाल के अपने हुजरे में सर कर दिया, खुद हुजूर मस्जिद में बैठे रहे, सर को हुजरे में कर दिया। अम्मी आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा फरमाती हैं, मैं अपने हुजरे में थी, हुजूर मस्जिद में थे, सर आपने मस्जिद से हुजरे की तरफ कर दिया, मैं नबी पाक सल्लम के सर मुबारक को धोती रही, वाना हाफिज और मैं महामारी की हालत में थी, मैं नबूवत का सर धुआ है। फकीह अबू सौद बगदादी फरमाने लगे, अगर अम्मी आयशा महामारी की हालत में नबूवत के सर को धो सकती है, तो नापाक वजूद के साथ औरत मैयत और गुस्ल भी दे सकती है। फरमाता, देखो मसला तो मौजूद है, फकीह की हाजत बहुत जरूरत है, अल्लाह के नबी ने मामला भी यूं फरमाया। क्या कि मैं दलील देने लगा था, अब जुमला तो यह है जिसको मैंने बतौर दलील के पेश किया। मैंने दावा क्या किया था? नबी नुमाइंदे खुदा है और सहाबी नुमाइंदा है, और वांजे में है ना, नबी नुमाइंदे खुदा है, सहाबी नुमाइंदा है, मुस्तफा है। जरा इस पे दलील सुने, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाने लगे, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी वफ़क रसूल रसूल ही लिमा यल्ज़ा बिही रसूल हो। ए अल्लाह, मैं तेरा शुक्र अदा करता हूँ कि तूने मेरे नुमाइंदे को उस बात की तौफीक दी है जिस पे तेरा नुमाइंदा खुश है। नबी लफ्ज़ रसूल दो मरतबा लाए हैं, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी वफ़क रसूल रसूल ही, पहले एक लफ्ज़ रसूल लाए, फिर लफ्ज़ रसूल लाए, रसूल रसूल ही, ये दूसरा रसूल ही रसूल खुदा है, और पहला रसूल ये रसूल मुस्तफ़ा है। अल्लाह के नबी ने बता दिया, मुझे मोहम्मद को रसूल खुदा कहते हैं, मेरे माँ को रसूल मुस्तफ़ा कहते हैं, रसूल का माना नुमाइंदा है। तो मेरे पैगंबर ने फैसला दे दिया कि मुझे नुमाइंदा खुदा कहो, माँ को नुमाइंदा मुस्तफ़ा कहो। नबी नुमाइंदा खुदा है और सहाबी नुमाइंदा मुस्तफ़ा है, नबी नुमाइंदा खुदा और सहाबी नुमाइंदा मुस्तफ़ा है। हम नबी को नुमाइंदा खुदा मानते हैं और सहाबी को नुमाइंदा मुस्तफ़ा मानते हैं। मैं इस पर दलाइल दे रहा था, चले एक हदीस में और पेश करता हूँ, जामे तिर्मिज़ी में मौजूद है, नबी नुमाइंदा खुदा है और सहाबी नुमाइंदा मुस्तफ़ा है। आपने दलाइल पढ़े हैं, इस पर तवज्जो लगी होगी। हुदैबिया के मौके पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना मुनव्वरा से चले हैं, हुदैबिया के मकाम तक पहुंचे हैं, मुशरिकीन मक्का ने रोक दिया, हुजूर को आगे जाने नहीं दिया। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत उस्मान को भेजा कि जाओ मक्के वालों से मुज़ाकरात करो। हजरत उस्मान मुज़ाकरात कर
किया गया, बाहर ये मशहूर कर दिया। इधर नबी करीम सल्लम को पता चला, अल्लाह के नबी ने फरमाया हमें इत्तला आई है कि मेरे उस्मान को शहीद किया है, मैं अपने उस्मान की तवज्जो रखना, मैं अपने उस्मान के खून का बदला लूंगा, मेरे हाथ पे तुम बैत करो। हज़रत उस्मान के हाथ हज़रत उस्मान का बदला लेने के लिए मेरे पैगंबर ने बैत ली है। कुरान करीम में यूं कहता है इन्नल्लज़ीन युबायिऊनका इन्नमा युबायिऊनल्लाह, मेरे पैगंबर जो तेरे हाथ पे बैत करते हैं ये तेरे हाथ पे नहीं है, ये तो बैत मेरी करते हैं। अल्लाह ने पैगंबर की बैत को अपनी बैत करार दिया है। लेकिन अल्लाह के नबी फरमाने लगे देखो ये हाथ तो मोहम्मद का है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तुमने मेरे हाथ के ऊपर बैत कर दी है। फिर हुजूर ने अपना हाथ ऊपर रखा और फरमाया ये हाथ मेरा नहीं उस्मान का है। अब देखो हाथ दो है, एक हाथ मेरे नबी का, खुदा ने कहा ये बैत तेरी नहीं है मेरे मोहम्मद, ये बैत मेरी है। इधर हजरत उस्मान की तरफ से अल्लाह के नबी फरमाने लगे ये हाथ देखने में तो मेरा है लेकिन उस्मान की तरफ से है, ऐसा क्यों हुआ? कुरान कहता है इन्नल्लज़ीना युबायिऊनका इन्नमा युबायिऊनल्लाह, मेरे खुदा ने पैगंबर की बैत को अपनी बैत करार दिया है और मेरे पैगंबर ने अपने हाथ को उस्मान का हाथ करार दिया है। खुदा पैगंबर की बैत को अपनी बैत कहता है, नबी अपने हाथ उस्मान का हाथ कहता है क्योंकि नबी नुमाइंदे खुदा है, खुदा कहता है बैत मेरी है, उस्मान नुमाइंदे मुस्तफा है, नबी पैगंबर कहते हैं हाथ उस्मान का। एक नुमाइंदे खुदा है, एक नुमाइंदा है मुस्तफा है। मैं इससे ज्यादा सही हदीस पेश करता हूँ कि तुम ये ना कहो अपने दलाल पेश करता है, सही हदीस सुनो। जामे तिर्मिज़ी उठा के देखो, हजरत जामे तिर्मिज़ी में रवायत मौजूद है, हज़रत अनस रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं इन्ना उस्मान काना रसूल रसूलिल्लाह, इन्ना उस्मान काना रसूल, बोलो ना काना रसूल रसूल लिल्लाह, फरमाया इन्ना उस्मान काना रसूल रसूलिल्लाह। देखो लफ्ज़ रसूल दो मरतबा आया है, रसूलिल्लाह ये मुस्तफ़ा है और रसूल रसूलिल्लाह है हजरत उस्मान है। अनस बता रहे हैं कि मेरा पैगंबर नुमाइंदा खुदा है, हजरत मोहम्मद नुमाइंदा खुदा है, उस्मान नुमाइंदा मुस्तफ़ा है। यही बात तो मैं कह रहा था, नबी नुमाइंदा खुदा होता है, सहाबी नुमाइंदा मुस्तफ़ा होता है, नबी नुमाइंदा खुदा होता है और सहाबी नुमाइंदा मुस्तफ़ा। ये मैं गंभीर बांध रहा हूँ, जो बात मैंने कहनी है वो आपके जहन में नहीं है, जहाँ तक मैंने आपको लेकर जाना है ना वो मंजिल अभी बड़ी दूर है, ये तो मैं गंभीर बांध रहा हूँ। आपके जहन में जरा अनुमान तो बैठे ना, हमारी बुनियाद क्या है, हमारी दलाइल कौन सी है, किस बुनियाद में हमारा मसलक दुनिया में चलता है। नबी नुमाइंदा खुदा और सहाबी नुमाइंदा मुस्तफ़ा, इसका मतलब क्या होगा? नबी क्योंकि नुमाइंदा खुदा है, अगर अल्लाह का कलाम लेना हो तो फिर नबी से मिलेगा, सहाबी नुमाइंदा मुस्तफ़ा है। अगर तुमने नबी का कलाम लेना हो तो फिर सहाबी से मिलेगा। अगर नबी को दरमियान से निकाल दो, अल्लाह का कलाम नहीं मिला करता। अगर तुम सहाबी को दरमियान से निकाल दो तो नबी का कलाम नहीं मिला करता। जब नबी काल अल्लाह फरमा दे तो फिर कुरान बन जाता है, सहाबी काल रसूल फरमा दे तो पैगंबर का फरमान बन जाता है। हम कुरान तब मानते हैं जब नबी काल अल्लाह कहते हैं, हम हदीस को तब मानते हैं जब सहाबी काल रसूलुल्लाह कहते हैं। पता ये चला कि हम तक कलाम पहुंचने में काल रसूलुल्लाह का मोहताज है, पैगंबर की हदीस पहुंचने में सहाबी जो काल रसूलुल्लाह कहे ये इसका मोहताज है। अगर ज़माने पैगंबर पे एतमाद न करे तुझे कुरान नहीं मिलेगा, अगर ज़माने सहाबी पर एतमाद न करे पैगंबर की हदीस नहीं मिलेगी। पता चला ज़माने पैगंबर भी दलील है, ज़माने सहाबी भी दलील है। हम नबी की ज़बान को हुज्जत मानेंगे तो कुरान मिलेगा, पैगंबर के सहाबी की ज़बान को हुज्जत मानेंगे तो हदीस मिलेगी। एक नुमाइंदा खुदा है, एक नुमाइंदा मुस्तफ़ा है, नबी नुमाइंदा खुदा है। अगर पैगंबर को दरमियान से निकाल दो कुरान नहीं मिलता, सहाबी को दरमियान से निकाल दो हदीस नहीं मिलती। ये मेरा जज्बाती दावा नहीं है, मैं इसके कुरान की आयत पढ़ने लगा हूँ, आप जरा आयत और दलील समझना। अगर पैगंबर को दरमियान से निकालो कुरान नहीं मिलता, इसकी दलील कुरान करीम में है। लव अंजलना हाज़ा कुरान अला जबल लरअयतु खाशिया मुतसद्दिया मिन खशियतिल्लाह, अल्लाह कुरान करीम में फरमाते हैं ऐ मेरे पैगंबर अगर मैं अपने कुरान को सीधा पहाड़ पे उतार देता, पहाड़ टुकड़ों में बट जाता, मेरे कुरान को पहाड़ नहीं उठा सकता। अगर मैं कुरान पहाड़ पे उतारता, पहाड़ जर्रों में बिखर जाता, मेरे कुरान को पहाड़ नहीं उठा सकता। इस आयत में इतराज आता है, अल्लाह आपका कलाम इतना भोजन है पहाड़ नहीं उठा सकता, लेकिन हमने तो टंडो आदम में देखा है। मदरसे का नाम क्या है? मदीना। तो गलो तवज्जो रखना, मैं कहता हूं इस पे इतराज
हमने बच्चे को देखा है या पढ़ने वाली 7 साल बेटी को देखा है। अल्लाह हमने तो यूं देखा कि 10 साल का बच्चा है, उसने कुरान को उठा लिया है। 7 साल की बच्ची है या उसने कुरान उठा लिया है। आपका दावा तो ये है, अगर मैं कुरान पहाड़ पे उतारता, पहाड़ टुकड़ों में बट जाता, मेरे कुरान को पहाड़ नहीं उठा सकता। अगर इतना बोझ वाला है तो फिर मदीनतुल उलूम के 10 साल बच्चे ने क्यों उठाया है? और अगर इतना हल्का है कि 10 साल का बच्चा उठाता है तो फिर पहाड़ क्यों नहीं उठा सकता? इस पे इतराज हुआ है। मेरे एक जुमले को याद रखना, ये मेरे से में कर्ज रख लो, कभी मैं आईंदा जलसे पर हूं मैं इस कर्ज को उतार दो। ये जो कि 2-4 घंटे का उनवान है, मैं सिर्फ इशारा देने लगा कि जब एतराज और आम पे आता है दिफा देवबंद वाले करते हैं, और जब एतराज देवबंद वालों पर आता है दिफा अल्लाह का कुरान करता है, जब एतराज हदीस पे आता है तो दिफा देवबंद वाले करते हैं, और जब एतराज देवबंद वालों पर हो दिफा पैगंबर की हदीस है। जब एतराज कुरान पर हो तो दिफा कौन करता है? देवबंद वाला। और जब देवबंद वालों पर एतराज हो दिफा कौन करता है? फिर कुरान करता है। चले मैं एक मिसाल दे देता हूँ ताकि आप ये ना कि दुनिया से दावा कर दिया। मैं एक मिसाल दूंगा फिर तुम्हें मेरे दावे पर यकीन आएगा। ये मैंने बात क्यों की है, बहावलपुर कस्बा मुबारकपुर में बयान हुआ। मेरे बयान के बाद दो नौजवान है वो कहने लगे, हम पहले देवबंद वाले तबलीगी जमात वाले थे, अब हमने इसको छोड़ दिया, हमने मसलक बदल लिया है, हमने अपना मसलक अहले हदीस इख्तियार कर लिया। मैंने कहा आप बदल दें, मैं आपको रोक नहीं सकता, लेकिन मुझे दलील तो बताओ तुमने मसलक बदला क्यों है। वो कहने लगे, हम तबलीगी जमात में काम करते थे, हमने पजाले हज को देखा, उसमें जो कि कुफर लिखा हुआ था हमने कुफर से तौबा करके हमने मसलक बदल लिया। मैंने कहा भी फजाइले सफात में जो कुफर है वो मुझे बता दो ताकि मैं भी तौबा करूँ, मेरी भी जन्नत की फिक्र करो। कहते फजाइले हज में लिखा है, एक शख्स हज के लिए जा रहा था, वो रास्ते में बीमार पड़ गया, इलाज के लिए कोई नहीं था। शेखुल हदीस मौलाना जकरिया रहमतुल्लाह अलैह लिखते हैं, एक बंदा आया, उस बंदे ने उसका जंगल में इलाज किया। पूछा तो आने वाला कौन है? उसने कहा जी मैं फलां नबी हूँ जो दुनिया से चला गया हूँ, मुझे खुदा ने तेरे इलाज के लिए भेजा है। कहते कोई बंदा मर जाए और कयामत से पहले दुनिया में नहीं आ सकता, जो कहते दुनिया में आ सकता है ये तो कुफर है। तो शेख जकरिया ने कैसे लिख दिया, फला नबी कयामत से पहले दुनिया में आया, ये जो कि कुरान के खिलाफ अकीदा कुफरिया है, मैंने इसको छोड़ दिया है। मैंने कहा ये अकीदा कुफरिया है? कहते ये बिल्कुल कुफरिया है। मैंने कहा फजाइल हज को छोड़ दे, मैं कुरान की आयतें पढ़ता हूँ, कुफर का फतवा तू लगाते चले जाना। आयत नंबर 1, पारा नंबर 1 उठा लो, बनी इसराइल में बंदा कतल हो गया, उन लोगों ने बनी इसराइल वालों ने मूसा अलैहिस्सलाम से कहा, या मूसा बोलना रब्बा का, ऐ मूसा अल्लाह से दुआ मांगो, अल्लाह हमें बता दे इस मकतूल का कातिल कौन है। मूसा अलैहिस्सलाम ने अर्ज किया, मैंने खुदा से पूछा है, मुझे अल्लाह ने बताया एक गाय को ज़बह करो, ज़बह शुदा गाय का टुकड़ा इस मकतूल के साथ लगाओ, ये जिंदा होकर बताएगा मेरा कातिल कौन है। उनने गाय को ज़बह किया, ज़बह शुदा गाय के टुकड़े को लिया, मकतूल के साथ लगाया, मकतूल ने जिंदा होकर बताया ये मेरा कातिल फला है। मैंने कहा तू कह दे कि पहले बारे में कुफर लिखा है, ये कयामत से पहले दुनिया में आ गया है, दूसरे बारे में मौजूद है, अब दूसरे बारे में मौजूद। अलम तर इल लजी खरज मिन दियारिहिम व कुलूबुन हज़र अल मौत फ़क़ाल लहुम अल्लाह मौतु सुम्मा अहया। लोग जिहाद पे नहीं जाते थे, खुदा ने उनको मौत दे दी है, फिर खुदा ने दोबारा जिंदा कर दिया। ये एक बंदा नहीं था, कुरान कहते हैं उलूफ हजारों की तादाद में थे, पहले खुदा ने मौत दी है फिर खुदा उनको दुनिया में लाया है। मैंने कहते ये भी कुफर है, ताकि मुझे पता तो चले ये दूसरा पारा भी कुफर है। मैंने कहा कुरान करीम में है, और कल लजी मर्रा अला करिया वही खालियतुन अला अरूशिहा फकाल अन्ना यहली हाजी लबाद मौतिहा फामात उल्लाह मियत आमिर सुम्मा फासा। उजैर अलैहिस्सलाम थे, खुदा ने 100 साल तक मौत दी है फिर खुदा दुनिया में ले आया। मैंने कहा कह दे तीसरा पारा भी कुफर है। मैंने जब यूं आयात गिनवानी, आयात अभी बाकी है, मैं सिर्फ इशारे दे रहा हूं। मैंने जब सारी आयात गिनवानी शुरू की, मैंने कहा कह दे ये कुफर है। कहते ये तो कुफर नहीं है। मैंने कहा क्यों कुफर नहीं है? कहते नहीं ये तो मौजजा है। मैंने कहा ये मौजजा है तो कुफर नहीं है। मैंने कहा क्यों कुफर नहीं? कहते ये तो मौजजा है। मैंने कहा वो भी कुफर नहीं है। कहते क्यों नहीं है? मैंने कहा वो करामत है, मौजजा भी खल्क़े आदत होता है, करामत भी खल्क़े आदत होती है। मैंने कहा ये कुफर है तो वो भी कहते ना, तो तूने फजाइल हज पर इतराज किया, जवाब में कौन बोला? बोलो ना जवाब में कौन बोला? कुरान बोला करो इन आयात का इंकार। मैंने कहा कौन तो शेख जकरिया ने फरमाया हर बंदा आ सकता है, तवज्जो रखना। फिर जब बात न बनी तो मुझे कहने लगा वो जी वो आए नहीं थे, अल्लाह
सूरज को दोपहर की गर्मी में देखो, आंख जवाब दे जाती है, सूरज की शिद्दत को आंख नहीं देख सकती। अगर तुम दोपहर की गर्मी में सूरज के सामने कभी इस उतार को वजूद बर्दाश्त नहीं करता, इसलिए कि गर्मी में शिद्दत बहुत है, हरारत बहुत है। लेकिन अगर चांद की रात, बारहवीं की रात को चांद निकला, अगर तुम चांद को देखोगे तो देखने में आंख को मजा आएगा। अगर चौदहवीं का चांद बदर हो, उसके सामने कभी उतार दो तो तुम्हें चांद की ठंडक महसूस होगी। पर मैं वजह क्या है, सूरज को मुनीर कहते हैं, चांद को मुस्तरीर कहते हैं। सूरज रोशनी दिया करता है, चांद रोशनी लिया करता है, लेकिन सूरज चूंकि जलाल वाला है, सूरज की रोशनी जलाली है, आप जवाब दे जाती है। सूरज चूंकि जलाल वाला है, सूरज की तपश हरारत जलाली है, बदन जवाब दे जाता है। लेकिन जब सूरज की जलाली रोशनी चांद के जमाल से गुजरती है तो सूरज में चीज दिया कहते हैं, चांद में गई तो नूर कहते हैं, वो जमाल की बरकत है। जब सूरज की रोशनी चांद के जमाल से गुजरी है, इस रोशनी को देखने में मजा आया है। सूरज की हरारत जलाल वाली थी, जब चांद के जमाल से गुजरी है, बरूद में बदल गई है, उस तपश के सामने वजूद काम नहीं करता। लेकिन चांदनी चांदनी बरूद ठंडक के सामने जिस्म लुत्फ महसूस करता है। पर मैं सूरज जलाल वाला, चांद जमाल वाला है, डायरेक्ट सूरज की रोशनी को देखे आंख जवाब दे जाती है, डायरेक्ट सूरज की तपश को देखे वजूद जवाब दे जाता है। जब चांद के जमाल से गुजरे तो देखने में मजा आता है, चांद के जमाल से तपश गुजरे तो बरूद को ठंडक महसूस होती है। पर मैं, मेरा अल्लाह भी जलाल वाला है, मेरा मोहम्मद जमाल वाला है, खुदा का जलाली गला अगर सीधा पहाड़ पे उतरता, पहाड़ टुकड़ों में बदल जाता। खुदा ने पहले जलाली कलाम को मोहम्मद के जमाली सीने पे उतारा है, फिर मोहम्मद के जमाली इस मुबारक जबान से बाहर निकाल के उम्मत को दिया है। अगर ये दरख्त पहाड़ पे उतरता, कलाम जलाली का पहाड़ टुकड़ों में फट जाता, पहले खुदा ने मोहम्मद के जमाली सीने पे उतारा, फिर वहां से निकल के मदीनतुल उलूम के 10 साल बच्चे को मिला है। ये मोहम्मद के जमाल की बरकत है, जिसे पहाड़ में उठा सकता उसे मदीनतुल उलूम में 10 साल बच्चा उठा रहा। ये मेरे पैगंबर के जमाल की बरकत है। एक कलामे जलाली और एक कलामे जमाली है। मैं एक छोटा सा नुक्ता करता हूँ, आपने मदीनतुल उलूम में देखा होगा, कारी साहब को भी देखा होगा, शेखुल हदीस साहब को भी देखा होगा, आपने कारी साहब को भी देखा होगा, उस्तादुल हदीस को भी देखा होगा। कारी साहब को देखो तो बच्चा डरता है, बच्चा कांपता है, कारी का नाम सुन के खौफ हो जाता है, और उस्तादुल हदीस को देखो तो बंदा मायूस होता है, मोहब्बत करता है। ऐसे होता ही है, कारी से बच्चा डरता है और शेखुल हदीस से डरता नहीं बल्कि मायूस होता है। ना शेखुल हदीस का कमाल है, ना कारी का नुक्स है। वजह यह है कि कारी पे जो गलबा है, कारी पे जो असर है, वो कलामे जलाली का है, और शेखुल हदीस पे जो असर है, वो कलामे जमाली का है। उधर कलामे जलाली है तो बच्चा खौफ खा गया है, इधर कलामे जमाली है तो बच्चा दौड़ पड़ा। एक पे कलामे जलाली का सर, एक पे कलामे जमाली का, ना उसका कमाल ना इसका, दोनों ठीक है। तो जिसका असर होगा उस पे जलाली कलाम का सर है, और इस पे जमाली कलाम का सर है। मैं गलत बात तो नहीं कहता, आप मेरे नुक्ते को नाथा फरमाए, हमारे दलाइल देखे, नुक्ता थोड़े दलील थोड़े, ना तुमसे दलील ढूंढनी है ना तुमसे नुक्ता ढूंढना। हमारे नुक्ते कमजोर नहीं होते, मेरी बात को तवज्जो समझना। मैंने कहा अल्लाह जलाल वाला और मेरा पैगंबर, बोलो ना, अल्लाह जलाल वाला पैगंबर। इसका मतलब ये नहीं है हमारे नबी में जमाल है ही जलाल है ही नहीं, जमाल का जहूर कभी कभी होता है, इसका माना ये नहीं है। ना नबी में जलाल का जहूर कभी कभी होता है, इसका मतलब ये नहीं है अल्लाह में सिर्फ जमाल है ही नहीं, सिर्फ जमाल का जहूर भी होता है, सिर्फ जलाल कभी होता है। पैगंबर में अमूमन जमाल का होता है और कभी कभी जहूर जलाल का भी होता है, कभी गुस्से भी होते हैं, वही उनके चेहरे पे अनार को छिड़क दिया गया है। कभी कभी जहूर जलाल का है लेकिन अमूमन जहूर जमाल का है। चलिए कुत्ते पे गौर करें, आपने देखा मैं कह रहा था खुदा जलाल वाला है, कभी जमाल का असर भी होता है। रोजाना कितनी नमाजें पढ़ते हैं, बोलो कितनी पढ़ते हैं, लेकिन आपने नमाजों में फर्क देखा। फजर मगरिब इशा में कारी कुरान ऊंची आवाज से पढ़ता है, और जोर और असर की नमाज में इमाम मुराद आहिस्ता करता है। जोर असर में आहिस्ता क्यों है, फजर मगरिब इशा में ऊंची आवाज से क्यों है, उसकी वजह अगर घर में अब्बू जान है और जमाल में खेलते हुए आए तो बच्चा उनके कंधे पे चढ़ जाता है, अगर वालिद जलाल में हो तो बच्चा सहम जाता है। कभी जलाल का असर होता है, कभी जमाल का असर होता है। जब सूरज गुरू होता है खुदा की सिफत जलाल को नुमाया असर मिलता है, और जब सूरज गुरू होता है खुदा की सिफत जमाल का जहूर होता है।
کی جلال کا ظہور ہے کبھی کمال کا ظہور ہے. خیر میں بتا ہی رہا تھا نبی نمائندہ خدا ہے اور صحابی نمائندہ مصطفیٰ ہے. اگر نبی کو درمیان سے نکال دے کلام اللہ کے الفاظ مل ہی نہیں سکتے. میں اگلی بات یہ لگا اگر پیغمبر کے صحابی کو نکال دے تو یہ پیغمبر کے الفاظ مل ہی نہیں سکتے. اگلی بات یہ نصیب فرمائے. میں ایک جملہ کہنے لگا اگر پیغمبر کو درمیان سے نکال دو کلام اللہ کا لفظ بھی نہیں ملتا, کلام اللہ کا معنی بھی نہیں ملتا. اگر تم نے کلام اللہ کا لفظ لینا ہے تو بھی پیغمبر سے لیں گے, اگر کلام اللہ کا معنی لینا ہے تو بھی پیغمبر سے لیں گے. آج دنیا میں اختلافات یہاں سے چلتے ہیں. لوگ کہتے ہیں اختلاف کیا ہے, میں کہتا ہوں ایک اختلاف غلام احمد قادیانی کا ہے, ایک اختلاف آج کے دور میں ڈاکٹر ذاکر نائک کا ہے. لوگوں نے کہا تمہارا اختلاف کیا ہے, میں نے کہا ذرا اختلاف کو سمجھنا. غلام احمد قادیانی کہتا ہے کہ میں کلام اللہ کے الفاظ تو مدینے والے پیغمبر سے لوں گا لیکن معنی کون سے نہیں لوں گا, میں معنی قادیان سے لوں گا. اگر ذاکر نائک کو دیکھو یہ بولی وہ بولتا ہے کہ میں نے کلام اللہ کے الفاظ تو مدینے والے پیغمبر سے لیے ہیں لیکن معنی کے لیے مدینے کی ضرورت نہیں ہے, میں بمبئی سے لوں گا. یہاں سے گمراہی شروع ہوگی. جو بند والے کہتے ہیں اگر کلام اللہ کے لفظ بھی پیغمبر سے لیں گے تو کلام اللہ کا معنی بھی پیغمبر سے لیں گے. میں دونوں کی ایک ایک مثال دے دوں تاکہ آپ کے سامنے میرا موقف کھلے. نمبر ایک مسئلہ غلام احمد قادیانی سے کہو, وہ کہتے ہیں حضور آخری نبی نہیں ہے, ان کے بعد اور نبی بھی آئیں گے. ہم نے پوچھا دلیل کیا ہے, وہ کہتے ہیں قرآن کریم میں ہے ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین. یہ دلیل ہے حضور آخری نبی نہیں ہے. ہم نے کہا دلیل کیسے بنتی ہے, کہتے ہیں عربی کی کتابیں اٹھا کے دیکھ لو, لغت کی کتابیں اٹھا کے دیکھ لو. عربی زبان میں خاتم کا معنی مہر ہوتا ہے, خاتم النبیین کا معنی نبیوں کی مہر ہے. تو پہلے مہر ان پہ لگی تو وہ نبی بنے, اب مہر مجھ پہ لگی تو میں نبی بنا. جب پہ وہ لگے گی وہ نبی بن جائے گا. اس کا معنی یہ کہ حضور آخری نبی ہے. اس نے دیکھو قرآن تو پڑھا ہے اور اس نے معنی اپنا کر دیا ہے. ادھر ہم سے پوچھو تو دیوبند والے یہ کہیں گے نہیں بھائی حضور آخری نبی ہے, ان کے بعد تو نبی پیدا نہیں ہو سکتا. تم پوچھو گے دلیل کیا ہے, ہم کہیں گے دلیل یہی آئے ہے ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین. ایک آدمی کہتے ہیں یار مولویوں کی عجیب لڑائی ہے. مرزا قادیانی کہتا ہے حضور آخری نبی نہیں ہے, اس کی دلیل بھی خاتم النبیین ہے. یہ دیوبند والے کہتے ہیں حضور آخری نبی ہے, ان کی دلیل بھی خاتم النبیین ہے. ہم ان کے میں کس کی بات سمجھے, میں کہتا ہوں میں بات سمجھانے لگوں. ہم مرزا کو سے سوال کرتے ہیں کہ تم یہ بتاؤ یہ خاتم النبیین کا جو لفظ ہے ہمارے پیغمبر پہ اترا ہے جو قادیانی پہ اترا ہے؟ وہ کہتے ہیں یہ کلام تو حضور پہ نازل ہوا. تو میں نے کہا یہ لفظ تمہیں کس نے دیا؟ کہا جی اللہ کے نبی نے دیا. تو میں نے کہا بھئی جس نبی نے لفظ دیا مانا بھی اس نبی سے لے لو نا. وہ کہتے ہیں کہ لفظ تو اس نبی سے لیں گے اور مانا قادیان والے سے لیں گے. جو بند والے کہتے ہیں اس نبی سے لفظ دیا ہے اسی نبی سے مانا لیں گے. ہم نے اس پیغمبر سے پوچھا خاتم النبیین کا مانا کیا ہے, ہمیں ہمارے پیغمبر نے بتایا انا خاتم النبیین لا نبی بعد. خاتم النبیین کا مانا یہ ہے میرے بعد وہ نبی پیدا نہیں ہوگا. مرزا قادیانی کہتے ہیں خاتم النبیین کا مانا جس پہ موت لگے گا وہ نبی بنے گا. اختلاف دونوں میں کیا ہے؟ قادیانی کہتے ہیں ہم لفظ تو نبی مدینے والے سے لیں گے اور مادا قادیان والے سے لیں گے. ہم مسلمان کہتے ہیں ہم نبی کو مدینے والا مانا بھی ان لفظ بھی ان سے لیں گے اور مانا بھی ان سے لیں گے. وہ نمائندہ خدا الفاظ میں بھی ہے, نمائندہ خدا الفاظ کے معنی میں بھی, لفظ بھی ان سے لیں گے مانا بھی ان سے. میں صرف ایک مثال دی ہے, چلے میں دوسری مثال ڈاکٹر ذاکر نائک میں دیتا ہوں. ذرا اس مثال کو بھی سمجھے. بہت سارے لوگ ذاکر نائک سے بلا وجہ متاثر ہیں. ہمیں ان کے متاثر ہونے کی وجہ ایک ہی سمجھ آتی ہے کہ ذاکر نائک کا میڈیا ہے, اس کے پاس چینل ہے, اس کی کچھ پہ دولت ہے, اس طاقت کے بل بوتے پہ بات کہتا ہے, لاکھوں لوگ سن لیتے ہیں. تو لوگ کہتے ہیں بہت بڑا عالم ہے, لاکھوں نے سنا ہزاروں نے سنا, دیکھو چٹ دی ہے نقد جواب دیا ہے. تم اس کے ڈھونگ کو نہیں جانتے, میرے پر اعتماد نہ کرو, ان پر اعتماد کرو جن کا براہ راست ذاکر نائک سے تعلق ہے. میں بمبئی میں دبئی گیا ہوں, ذاکر نائک میرے دبئی کے میزبان تھے, ان سے ملا ہوں. کراچی کا پیس ٹی وی جن نے خرید کے دیا ان سے ملا ہوں. الحمد للہ تعالیٰ ذاکر نائک سے وہ کٹے ہیں جو بنتے جڑے ہیں. میں پوری کارگزاری ہوں تو پیش نہیں کرتا. میں اتنی بات ضرور کہتا ہوں ہمارے کام کا 5% آپ کے علم میں ہے جسے تقریریں کہتے ہیں, ہمارے کام کا 95% کام آپ کے علم میں نہیں ہے جس کو زیر زمین برگ کہتے ہیں. میں ان تک ملا ان سے کٹے ہیں. میں وہ براہ راست کی باتیں کہہ رہا ہوں. ابھی چند دن قبل ہمارا امارات کا سفر تھا. میں بہت بڑے آدمی جو فیکٹری کا
کے مالک تو اسے ملا, میں اس کا نام اس لیے نہیں جانتا دیتا, ان میں سے بہت سارے احباب جانتے ہیں جو کہ ان کا تعلق تبلیغی جماعت کے ساتھ ہے, ان کو جانتے ہیں. مجھے وہ کہنے لگا, جب میں اسٹوڈنٹ لائف میں تھا اور لاہور لیفٹ یونیورسٹی کا اسٹوڈنٹ تھا, ہم نے فیصلہ کیا ہم ذاکر نائک کو بلائے. کہتے ہیں میں نے خود لاہور سے انڈیا کا سفر کیا, ذاکر نائک کو ملا, ہم نے اسے ٹائم لیا. تو ذاکر نائک نے کہا میری دو شرطیں ہیں, نمبر ایک میرے ایک گھنٹے کے لیکچر کا تمہیں 2.5 لاکھ روپیہ دینے پڑے گا, نمبر دو جو تم نے سوالات وہاں پہ کرنے ہیں تم مجھے وہ سوالات میل کر دو, میں اس کے جوابات دوں گا, اگر اس کے علاوہ کوئی اور چٹائی اس کا میں جواب نہیں دوں گا. تم نے سوالات پہلے بھیجنے ہیں, تیاری میں نے یہاں سے کرنی ہے, وہی سوال تم نے دوبارہ وہاں دہرانے ہیں, میں نے سوال کا جواب دے رہا ہے. بندہ سمجھتا ہے بہت دین آتی ہے, دیکھو جتنا اس کا مضبوط حافظہ ہے. میں براہ راست ان کی بات کرتا ہوں, دبئی ان کے میزبان سے ملا, میں نام ان کے نہیں لے رہا, ان کے میزبان سے ملا. مجھے وہ کہنے لگا مولانا جس کسی پہ آپ بیٹھے ہیں اس پہ میں بیٹھا تھا, جس پہ میں بیٹھا ہوں اس پہ ذاکر نائک بیٹھا تھا, ہماری اتنی قریب سے میٹنگ ہوئی ہے, یہ تمہارے بیانات تو نیٹ پہ آئے, اس نے ہمیں سمجھایا اور ہم ذاکر نائک سے کٹے ہیں. مجھے وہ کہنے لگا ہم نے ایک بار ذاکر نائک سے ٹائم لینے کے لیے پاکستان میں رابطہ کیا, اور ایک بہت بڑے اس آدمی سے جو پہلے کرکٹ کی دنیا سے وابستہ اور آج وہ وہاں سے نکل کے تبلیغی جماعت میں آیا, کہتا میں نے ان سے فون کیا, میں ان کا نام نہیں لے رہا, کہتا ہماری کانفرنس کال شروع ہو گئی, ذاکر نائک سے تھوڑا سا رابطہ ہوا, ہم نے کہا ہمیں دبئی میں آپ کا مدد چاہیے. ذاکر نائک نے کہا 25 ملین انڈین خرچ ہوگا. کتنا؟ 25 ملین انڈین خرچ ہوگا, میری پوری ٹیم آئے گی, 25 اتنے کیمرہ مین ہوں گے, اتنے میرے مطالعے والے ہوں گے, اتنے میری فلاں ٹیم ہوگی, ایک ہوٹل تمہیں بک کرانا پڑے گا. کہتے ہم نے توبہ کی, ہم نے کہا کیا کریں, ہم نے دارون کراچی رابطہ کیا, مفتی رفیع عثمانی صاحب دامت برکاتہم سے ٹکٹ بھیجا, آئے اور بیان کر کے چلے گئے. ادھر سے 25 ملین کا تقاضا, ادھر سے ٹکٹ کا تقاضا بھی نہیں ہے, ہم نے ٹکٹ دیا بیان کی اور چلے گئے. کہتا ہے میں اس دن پتا چلا کہ ذاکر نائک کیا ہے اور علماء دیوبند کیا ہے, ہمیں اس دن سمجھ آئی کہ ذاکر نائک کیا ہے اور علماء دیوبند کیا ہے, فرق کیا ہے, وہ میڈیا کے بل بوتے پہ آیا ہے. خیر میں صرف ایک مثال دینے لگا ہوں, میں سمجھانے کے لیے کہتا ہوں, میں جدہ میں میرا بیان تھا عزیزیہ میں, ایک ڈاکٹر صاحب مجھے سوال کیا اور فرمانے لگے کہ مولانا آپ یہ بتائیں علماء حق اور ذاکر نائک میں فرق کیا ہے, علماء حق اور ذاکر نائک میں فرق کیا ہے. میں نے کہا جو سچ اور ریسرچ میں فرق ہے وہ علماء حق اور ذاکر نائک میں فرق ہے. مجھے کہتے ہم سمجھے نہیں, ہم سمجھے نہیں, جو سچ اور ریسرچ میں فرق ہے وہ علماء حق اور ذاکر نائک میں ہے. مجھے کہتے ہم سمجھے نہیں ہے. میں نے کہا میں مثال دوں گا تمہیں بات جلدی سمجھ آئے گی. یہ جدہ عزیزیہ میں ایک بہت بڑا اسٹیڈیم ہے جسے اتحاد اسٹیڈیم کہتے ہیں, رات کو وہاں پہ عرب فٹ بال کھیلتے ہیں اور بڑی بڑی لائٹیں لگاتے ہیں اس گراؤنڈ کو روشن کرنے کے لیے. اس بڑی لائٹوں کا نام کیا ہے؟ ڈاکٹر صاحب فرمان لگے سر چلائے. میں نے کہا بتاؤ اگر کھلاڑی گود گیند لے اور گیند کو بچاتا کیونکہ مارتا ہوا اگر یہ گول کرنے لگے اور ساتھی کو بندہ اٹھے اور اس لائٹ کو آف کر دے اور پھر آن کرے اسے کیا کہیں گے؟ کہتے ریسرچ. سچ لائٹ کو ریسرچ کرنے سے تمہیں لطف آیا؟ کہتے یہ بہت بڑی حماقت کی ہے. میں نے کہا سچ لائٹ کو دورانے کھیل ریسرچ کرنے سے کھیل جیت ہوا؟ کہتے کھیل تباہ ہوا. میں نے کہا جس طرح سچ لائٹ کو ریسرچ کریں تو کھیل تباہ ہوتا ہے. جس مسئلے پہ 1400 سال علماء نے سچ فرما دی ہے اس پہ ریسرچ کریں تو شریعت کا نظام تباہ ہوتا ہے. میں نے کہا جو سچ تو ریسرچ میں فرق ہے علماء حق اور ذاکر نائک میں فرق ہے. اب اس کو پھر بات سمجھ آئی اس بندے کا جرم کیا ہے. میں ایک مثال دینے لگا, آپ جائیں مارکیٹ میں کتاب موجود ہے, کتاب کا نام ہے اسلام میں حقوق مصرع حقوق وسوا, کتاب کا نام ہے. اس میں ایک واقعہ درج ہے, ایک خاتون نے ڈاکٹر ذاکر نائک سے پوچھا آپ یہ بتائیں کہ عورت کے لیے ووٹ دینا جائز ہے اور اس میں دلیل شرعی کیا ہے؟ ذاکر نائک گویا ہوئے عورت کے لیے ووٹ دینا جائز ہے, میں ووٹے پہ بات نہیں کرتا, اس کی ضرورت کب ہوتی ہے کب نہیں ہوتی یہ مفتیان کا مسئلہ ہے. میں صرف یہ بتانے لگا کہ ذاکر نے عورت کی ووٹنگ پہ دلیل کیا دی ہے. وہ کہنے لگا عورت کی ووٹنگ جائز ہے اور دلیل اس میں قرآن کریم کی سورۃ الممتحنہ آیت نمبر 8 ہے, جس سے آپ متاثر ہوتے ہیں, بہت بڑا سکالر ہے, اس نے آیت گن کر بتائی ہے. کہنے سورۃ الممتحنہ آیت نمبر 8 ہے, اللہ فرماتے ہیں یا ایھا النبی اذا جاءک المؤمنات یبایعنک, اے میرے پیغمبر اگر ایمان والی عورتیں آئیں اور وہ تمہارے ہاتھ پر بیعت کریں ان کی بیعت لے لو. کہتے ہیں
جسے آج ووٹ کہتے ہیں اسے پیغمبر کے دور میں بیعت کہتے تھے، جسے آج کے دور میں ووٹ کہتے ہیں اسے پیغمبر کے دور میں ووٹ کہتے تھے۔ تو دیکھو عورتیں حضور کو ووٹ دیتی ہیں۔ میں نے کہا ووٹیں کا معنی یہ ہے کہ حضور کی نبوت ووٹ پر ہے، جتنے لوگ زیادہ ہوں گے تو نبی ہو جائیں گے، اگر نہیں ہوں گے تو نبی نہیں ہوں گے۔ ووٹیں کا معنی تو جمہوریت ہے، جس کو کثرت اور قلت سے فیصلے کرتے ہیں۔ تو کیا تم نبوت تو یوں سمجھتے ہو؟ آپ دیکھو اس نے قرآن کی آیت تو مدینے والی پڑھی ہے، لیکن معنی اس نے بمبئی والا کیا۔ جو بد والے کہتے ہیں نبی نمائندے خدا ہے، ہم کلام اللہ کے الفاظ بھی اللہ کے نبی سے لیں گے اور کلام اللہ کے الفاظ کا معنی بھی اللہ کے نبی سے لیں گے۔ آگے چلتے ہیں، نبی کا صحابی یہ نمائندہ مصطفیٰ ہے، میری دلیل پہ توجہ رکھنا۔ ہم نبی کے الفاظ بھی پیغمبر کے صحابی سے لیں گے، الفاظ کا معنی بھی پیغمبر کے صحابی سے لیں گے۔ آج دنیا میں جھگڑا یہ ہے، میں یہ بات کیوں کہتا ہوں، الفاظ سمجھانے میں مجھے زیادہ محنت کی ضرورت رہی ہے۔ اگر پیغمبر کے صحابی کو درمیان سے نکال دو تو یہ پیغمبر کے الفاظ کون دے گا؟ الفاظ وہی دے گا جو پیغمبر سے سنتا ہے، اسے پیغمبر کا صحابی کہتے ہیں۔ آج الفاظ میں جھگڑا نہیں ہے، دنیا کے سارے وہ بندے جو خود کو مسلمان کہتے ہیں اس بات کو مانتے ہیں، حدیث پیغمبر کے لیے ضروری ہے، پیغمبر کے صحابی کو واسطہ مانا جائے، پیغمبر کے صحابی کے بغیر حدیث ملا نہیں کرتی۔ لیکن دنیا میں جھگڑا کیا ہے؟ ایک بندہ مجھے کہنے لگا کہ مولا تم یہ بتاؤ، آپ سنت والجماعت دیوبند میں اور فلاں فرقے میں اختلاف کیا ہے؟ میں نے کہا بھائی مجھ سے بات میں پوچھنا، پہلے مجھ سے پوچھ کر آ تاکہ تجھے مجھ سے پوچھنے میں آسانی ہو اور میرا جواب مجھے جلدی سمجھ آئے۔ مجھے وہ کہنے لگا اور یہ ہم نے مجھ سے پوچھا ہے۔ میں نے کہا وہ کیا کہتے ہیں؟ کہتے ہیں یہ وہ کہتے ہیں اگر تم ہمارے پاس آؤ گے تمہیں نبی ملے گا، ادھر جاؤ گے تو امام ملے گا، اگر ہمارے پاس آؤ گے تمہیں حدیث ملے گی، اگر تم ادھر جاؤ گے تو تمہیں فقہ ملے گی۔ وہ تو یوں کہتے ہیں ادھر نبی ادھر امام ہے، ادھر حدیث ادھر فقہ ہے، وہ فقہ کو حدیث کے مقابلے میں، امام کو نبی کے مقابلے میں پیش کرتے ہیں۔ تو ظاہر جب مسلمان کے سامنے امام اور نبی مقابلے میں کھڑا کریں گے کوئی کافر ہی ہوگا جو امام کو نبی کو چھوڑ کے امام کو لے، بھائی یہ کوئی کافر ہی ہوگا جو حدیث کے مد مقابلے میں فقہ کو ترجیح دے گا۔ میں نے کہا نانا اس نے غلط بات کی ہے۔ کہتے ہیں آپ کیا کہتے ہیں؟ میں نے کہا میں دیانت والی بات کہتا ہوں، میرا موقف توجہ رکھ رہی ہے، ادھر جاؤ تب بھی نبی ملتا ہے، ادھر آؤ تو نبی ملتا ہے، ادھر جاؤ تب بھی حدیث ہے، ادھر آؤ تب بھی حدیث ہے۔ کہتے ہیں میرے اختلاف کیا ہے؟ وہ بھی کہتے ہیں ادھر تم کہتے ہو ادھر بھی نبی، ادھر بھی نبی، ادھر بھی حدیث، ادھر بھی حدیث، اختلاف کیا ہے؟ میں نے نقطۂ اختلاف کو سمجھنا، ایک نقطے پر اتفاق ہے، ایک نقطے پہ اختلاف ہے، اس بات پر دونوں کا اتفاق ہے۔ اگر تم نے حدیث کے الفاظ لینے ہیں تو پیغمبر کے صحابہ رضی اللہ عنہم اجمعین سے لو گے۔ اگر اختلاف یہ ہے، ہم کہتے ہیں کہ حدیث کا معنی بھی پیغمبر کے صحابہ سے لو گے، وہ کہتے ہیں نہیں نہیں حدیث کے الفاظ تو پیغمبر کے صحابی سے لیں گے لیکن حدیث کے لفظ کا معنی آج کے دور کے وہابی سے لیں گے۔ ہم کہتے ہیں نہیں نہیں حدیث کا لفظ بھی پیغمبر کے صحابی سے اور لفظ کا معنی بھی پیغمبر کے صحابی سے۔ اگر لفظ صحابی سے لے کے معنی صحابی سے لے تو مسئلہ کے جو خود بنتا ہے، اگر لفظ صحابی سے لے کے معنی وہابی سے لے تو پھر مسئلہ جو وہ بنتا ہے۔ میں اپنے مسئلہ کی بات کرتا ہوں، میں مثال دوں گا تو پھر تمہیں بات سمجھ آئے گی۔ کہتے ہیں مجھے ذرا بات سمجھ آئے۔ میں نے کہا میں ایک تو مسئلہ پیش کرتا ہوں۔ نمبر ایک مسئلہ، کوئی بندہ تم سے پوچھے گا تم امام کے پیچھے فاتحہ پڑھتے ہو، تم نے کہنا نہیں نہیں ہم تو الحمدللہ امام کے پیچھے فاتحہ نہیں پڑھتے۔ وہ کہے گا کہ میں تو پڑھتا ہوں، اس سے پوچھو دلیل کیا ہے، تو فوراً بخاری کا نام لے گا اور بخاری کا نام لے کے تو کہے گا بہت بڑی دلیل لایا ہے، تو انہیں گھبرانا نہیں ہے، پھر اس کی دلیل کو سن تو لے گا۔ وہ کہتے ہیں بخاری شریف میں موجود ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا صلاۃ لمن لم یقرأ بفاتحۃ الکتاب، کہ جو بندہ فاتحہ نہیں پڑھتا اس بندے کی نماز نہیں ہوتی۔ کہتے ہیں دیکھو بخاری میں آ گیا ہے فاتحہ کے بغیر نماز نہیں ہے، ہم اس لیے فاتحہ امام کے پیچھے پڑھتے ہیں، اگر نہیں پڑھیں گے نماز نہیں ہوگی۔ میں نے کہا بھائی تو نے یہ بتا کہ یہ جو حدیث سے مبارک ہے نبی سے تو نے سنی ہے؟ کہا جی میں نے تو نہیں سنی۔ میں نے کہا میں نے سنی ہے۔ کہتے ہیں آپ نے بھی نہیں سنی۔ میں نے کہا پھر یہ بتاؤ کہ جس نے یہ حدیث پیغمبر سے سنی ہے اسے کیا کہتے ہیں؟ کہتے اسے پیغمبر کا صحابی رضی اللہ عنہ کہتے ہیں۔ تو میں نے جب لفظ پیغمبر کا صحابی دیتا ہے تو پھر معنی بھی صحابی سے لے دیتے ہیں، ایک معنی تو نے کیا ایک معنی صحابی نے کیا ہے۔ تو یہ کہتا ہے لا صلاۃ لمن لم یقرأ بفاتحۃ الکتاب، جو بندہ فاتحہ نہ پڑھے اس کی نماز نہیں ہوتی، خواہ وہ امام ہو خواہ وہ مقتدی ہو خواہ وہ اکیلا ہو کوئی بھی ہو۔ تو نے جو کا معنی بڑا عام کیا ہے۔ میں نے پیغمبر کے صحابی سے پوچھا اس حدیث سے مبارک کا معنی کیا ہے، تو میں نے ترمذی کو کھولا ہے، امام بخاری استاد ہے، امام ترمذی شاگرد ہے، میں نے حضرت پیغمبر کے شاگرد پوچھا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم استاد ہے، حضرت جابر رضی اللہ
हदीस का माना इन्ना हाजा इलाका बताओ बहुतों को माना मुक्तदी है या अकेला है बोलो ना। उसने कहा जी मुक्तदी ना पढ़े नमाज नहीं होती, ये माना वहाबी का है। मैंने कहा अकेला नमाज ना फातिहा ना पढ़े नमाज नहीं होती, ये माना सहाबी का है। तो दूरे लफ्ज सहाबी से लेके माना वहाबी शरिया है, मैंने लफ्ज सहाबी से लेके माना सहाबी शरिया है। तुझे माना वहाबी का मुबारक, मुझे माना सहाबी का मुबारक। बात तो सिर्फ इतनी है ना, आप बताओ ये दलील हमारे खिलाफ तो नहीं है ना? आप लोग परेशान होते हैं नहीं भाई दलील हमारे खिलाफ होगी, हमारे खिलाफ कोई दलील नहीं है। और मैं बिल्कुल अल्लाह की साथ में भरोसा करके कहता हूँ, कभी मेरे पास वक्त हुआ और आपने मुझे बुलाया, दोनों शर्त है ना, आप बुलाएं और मेरे पास वक्त हो और मैं बेहमदिल्ला ताला या मस्जिद में बैठ कर दावा करता हूँ, मैं अल बुखारी पूरी आपके सामने खोलूंगा। तराजम अबवाब अहादीस आप खोलते चले जाए, हमने बुखारी कुछ तरह पर नहीं देखा ना, हमने कहा कि मुसाहिरों के साथ है। मैंने कहा ना अब क्योंकि मेरा मान नहीं है, इसके बात तो लंबी होनी है, इस पर मैं इतनी सी बात कहता हूँ, मदीना तो इलम इसका नाम क्या है, मदीना तो बोलो, मेरा ब्याह मदीना तो इलम फैसलाबाद में था। मेरी पूछ पे कौन बैठे हैं? मुफ्ती जरब अली साहब पीछे वो बैठे, बयान मेरा है, वो भी खत्म बुखारी पर आया, मैं भी खत्म बुखारी पर आया। ये मेरा बयान आप जरा नेट पर सुनना, alitihar.org ahnameedia.com पे आप इसको देखना। मुफ्ती जरब अली खान था उनका, तुमने सिर्फ 35 मिनट का मेरा बुखारी का बयान सुना, ये हमारी पहली मुलाकात थी, मुफस्सल मुलाकात। मुफ्ती जरब अली साहब फरमाने लगे उसी स्टेज पे, पर मैं इस बयान को अगर पाकिस्तान में आम कर दो कोई जाहिल भी ना बचे, कोई गैर मुकल्लद भी ना बचे। और मैंने पहली बार उन्होंने गुफ्तगू सुनी है और मुझे बहुत ताज्जुब हुआ और नहायत मुझे खुशी महसूस हुई। वो दिन और ये दिन हमारी जो दोस्ती में बदली है कि सर मैं जब भी आसनों में जाता हूँ फौरन मेरा बयान शुरू होता है और मेरे जरब अली साहब कहते हैं ये पकौड़े हमने घर से आपके लिए बनाए हैं। असल में मैंने कई बार गुजारिश किया नाराज ना होना, मुझे दुख ही होता है आप मुझे खतीबों की फहरिस्त बना के बाहर कर देते। मैं मक्का मुकरमा में था, इंग्लैंड के उलमा मिले तो मुझे फरमाने लगे कि मौलाना आप इंग्लैंड क्यों नहीं आते। मैंने कहा जो बुलाते हैं मैं जाना नहीं चाहता, जिनके जाना चाहते वो बुलाते नहीं है। बात समझे? कहते जिनके हमें जाना चाहते वो बुलाते नहीं है, जो मुझे बुलाते मैं जाना नहीं चाहता। मुझे कहते क्या मतलब? मैंने कहा मुझे बुलाते हैं वो जो पेशावर खतीब बुलाए, मैं चूंकि पेशावर हूँ नहीं मैं जाना नहीं चाहता। मैं चाहता हूँ मुझे खानका का पीर बुलाए, कोई तबलीगी जमात का बंदा बुलाए, कोई मदरसे वाला बुलाए। तुम मुझे बुलाते नहीं, तुम मुझे खतीब समझते हो, वो मुझे मौलवी समझते हैं। वो कहते हैं दलाल वाला है, तुम कहते हो पेशे वाला है, तो मैं दरम्यान में लगड़ा कर रहा हूँ। जब तक मैंने कहा यूँ बात नहीं चलेगी और लग रहा है, मैंने राइवेंट का मैंने इंग्लैंड का सफर बड़ा मुकर किया, मैंने कहा मैं यूँ नहीं करूँगा भाई, सैफ दिलम खानका वाला यूँ बंदा बुलाए फिर हमारे बयान शुरू कराओ, ताकि वो ये ना समझे भीख मांगने के लिए आया है, वो समझे अपने मसले पर अकीदे तैयार करने के लिए आया। जब तक जेल साफ नहीं होता उस वक्त गुफ्तगू का लुत्फ नहीं आता। अल्लाह में बात कभी नहीं की तौफीक अता फरमाए। अभी चंद दिन डबल आपके इलम में है, हमारा 3 दिन का मुफस्सल कराची का दौरा था, रात को बयान थे दिन को जलसे थे। मैंने दौरे के दरमियान तमाम मशाइख कराची से फर्तन फर्तन वन टू वन मुलाकात की। दो आदमी के शेखुल इस्लाम मुफ्ती उस्मानी साहब दामत बरकातों, पहले दफ्तर में फिर जोर को हर ले गए, डॉक्टर अब्दुल्ला सिकंदर साहब दामत बरकातों, शेख सलीमुल्लाह खान साहब दामत बरकातों, हजरत मौलाना हकीम मदर साहब दामत बरकातों, मुफ्ती अब्दुल रहीम साहब दामत बरकातों, मुफ्ती नईम साहब जामे बिनौरिया वाले, मैं फर्दर मुलाकात करता रहा। मैंने कहा कि मैं इसलिए आया हूँ मेरा काम उनसे सुने, अगर ये गलत है मेरी तरदीद फरमाएं, अगर गलत है तो मेरी तारीद फरमाएं, ताकि मैं लोगों को ये तो बताऊँ कि मैं शायद मेरे पोस्ट पर है। मैं यूँ भी अलहमदिल्ला काबिर से रबते के साथ काम करता हूँ, चले मैं इसलिए बात कहता हूँ कि आपके जहन में ये ना आए कि मौलाना अपनी परवाह खुद करता है। 3 या 4 माह में एक मिनट का सफर मैं मुस्तकिल आईवेंट का करता हूँ और आईवेंट में असल में मुलाकात मौलाना खुर्शीद साहब से होती है। वो आपके करीब क्या है ना, तो हजरत क्या मैं वहाँ क्यों जाता हूँ? मौलाना खुर्शीद साहब मुझे फरमाते हैं तुम मेरे पास आया करो, इसलिए कि मेरा कमरा मुस्तकिल कमरा नहीं है, मिश्कात कमरा में एक होना है, मेरे पास आओगे तो दरवाजा नहीं है, ताकि तुम्हें दरवाजा खुलवाना पड़ेगा, हमारे तुम जब जब आ सकते हो। मैं फिर वहाँ बैठ गया भाई, तो मैं अपनी कारगुजारी रायवड़ में जाके विक्टर को हजार बार को सुनाता हूँ, तो वहाँ भी कारगुजारी आपके सामने मिली आती है, उसके बाद घर अपना काम लेकर चलते हैं। मैं वहाँ भी जाकर चलता हूँ, मैं अभी पिछले अप्रैल पिछला माह था गुजशत 5 अप्रैल को मेरा तीसरा रिकॉर्ड
और इनके साथ मुफ्ती जैन अलाबिदीन साहब फैसलाबाद वाले की बेटी का मेरे साथी कह रहे तबलीग वालों की बेटी, मैंने कहा दिखा मेरे तबलीग वालों को की है भाई, आदमी जो मेहनत करता है उसी को मुनासिब सिले भी तो देता है ना। और निकाह पढ़ाने वाले कौन है, अशेख सिकदी रहमतुल्लाह के बेटे मोहम्मद अल हकांदर, कहते ये कैसे, मैंने कहा दिफा फजा इकमाल का किया ना, बाप की किताब का दिफा किया, बेटा ने आकर निकाह पढ़ा दिया। ये बात गलत तो नहीं है ना, ये मैं इजहार इसलिए करता हूँ, निकाह होते ही इजहार वाला है, अल्लाह करे आप सब में तरगीब हो और इसकी आप सबको रगबत हो, जो शरीयत के काम है उसको खुशी से करना चाहिए, ना उसको झिझकना चाहिए ना उसको शर्माना चाहिए। ये शर्माने झिझकने की बात नहीं है, ये नबूवत ने वो मसायल हैं जो मिंबर पर बैठ के इरशाद फरमाए हैं और लोग घबरा जाते हैं। दूसरा तीसरा, आज बहुत बड़े शायद शेख थे उनसे मेरी गुफ्तगू हुई, एक पाकिस्तान के बहुत बड़े का दावर आलम है, अभी तो मैं नाम नहीं लेता, उनका 29 मई सुबह जो कि 9 बजे निकाह है, निकाह मैंने खुद तय करवाया, मैं बहुत बड़े शेख को दावत दे रहा था, मैं फिलहाल तरीके निकाह तो आप तशरीफ लाएँ, कहते हैं इंशाल्लाह हम आएंगे, मैंने कहा जी आप ये इरादा फरमाते हैं, कहते हैं फिर आपका नाश्ता कर रहा हूँ, मैंने कहा इसका मतलब घर में नहीं समझा, वो वहाँ भी कहते झिझक रहे हैं, घर वाले पूछा क्या बात है क्या बताऊँगा, मैंने कहा इतनी झिझक भी नहीं होनी चाहिए, इतनी झिझक भी नहीं होनी चाहिए, मसाइल को थोड़ी सी खोल के बात करें और अपने अमल से बात करें, किससे बात करें, अपने अमल से बात चलाएं, जो बातें अमल से साफ होती है ना वो जुबानी सुनने से बात नहीं होती। मुझे एक साथी कहने लगा कि मौलाना आप शादी शादी कर रहे हैं और काम, मैंने कहा पूरे मुल्क में एक सेकंड का मेरा काम किसी निकाह पर सुन गया तो मुझे आता है, अगर मैं पूरी एक महीने की कारगुजारी सुनाऊँ ना अल्लाह का तुमने यकीन नहीं करना, तुम मानोगे नहीं इतना सफर को बंदा यूँ कर सकता है, तुम्हें यकीन नहीं आएगा, एक माँ के अगर मैं इसमें सफर करवा दूँ, मेरा घर का बगत इतना है, सफर इतना है, आप खुलासा समझे, मैं यहाँ से 8 दिन में सफर करके तो 2 बजे फैसलाबाद पहुँचू, एक घर मगर मेरा मेरा फैसलाबाद जलसा, वहाँ से मैं सफर करता हूँ कहाँ पे सरगोधा, वहाँ सुबह 8 से लेकर मैंने मगरब तक रहना है और फिर मेरा सफर आगे एबकाबाद और इस सलाद का है, बताओ कितना वक्त है, वक्त भी थोड़ा है, मैंने मदरसा भी है, बच्चे भी हैं, घर भी है, जमीन भी है, सारे मामला को कंट्रोल करना है, अल्लाह अपने अकाबर की जूतियों की बरकत से ऐसी बरकत में बरकत आ फरमाते हैं, उलझन ही नहीं, ये सिर्फ हमारे अकाबर की जूतियों का सदका है, कोई उलझन नहीं होती और किसी बंदे को यकीन नहीं आता। अभी मैं 3 दिन कराची था, 2 दिन क्वेटा था, लंबा दौरा करके लाहौर पहुंचा, मैं लाहौर से रात 2 बजे घर पहुंचा और सुबह 8 बजे मेरा दौरा कश्मीर का शुरू हो गया, कितने बजे 2 बजे घर से गोदा, 8 बजे आजाद कश्मीर का सफर है और जोर के बाद मेरा बयान 13 मिनट के फर बाद आजाद कश्मीर में था, सही कहते हैं हमें समझ नहीं आ रही, वहाँ दौरा कश्मीर मुकम्मल किया और 7 तारीख को रात में 2:30 बजे घर पहुँचा और सुबह 10 बजे सफर करना शुरू हुआ है, बूढ़ियाला बिहाड़ी और सिंध का दौरा शुरू है, 8 घंटे का सफर है जिसमें बेगमान का वक्त भी है, बच्चों का वक्त भी है, असाजा की शुरा भी है और अपनी ज़मीन का पूरा हिसाब किताब भी है। अब मैं तुम्हें समझाऊँ तो समझ नहीं आ रही, अकाबिल की जूतियाँ उठाओगे तो बगैर समझाए समझ आ रहा है। मैं मदरसिन से मशाइख साहब से कहता हूँ कि खानकाओं से रब्ता ना तोड़ना, खानकाओं से रब्ता तोड़ोगे तो काम बड़ा मुश्किल हो जाएगा, अल्लाह में अपने मशाइख के साथ जुड़कर काम करने की तौफीक अता फरमाए। चले मैं एक मिसाल और देता हूँ, तवज्जो रखना, बात है जिन्हें नबी नुमाइंदा है, बोलो ना नबी नुमाइंदा है, सहाबी नुमाइंदा है, मुस्तफा। मैं दलील देने लगा, खैर मुकल्लद मुझे कहने लगा मौलाना आप ये फरमाए कि आप दाढ़ी कितनी है, मैंने कहा 1 मुट्ठी, मैंने कहा तुम दाढ़ी कितनी रखते हो, कहा जी 1 मुट्ठी नहीं जहां तक जाए, मैंने कहा दलील क्या है, कहते बुखारी शरीफ में, अब बुखारी का नाम लेगा आपने मरूर हो जाना है, मैंने कहा पढ़ो बुखारी, कहते नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया खालिफुल मुशरिकीना वफिरुल लोहा व अफुल शवारिबा, मुशरिकीन की मुखालफत करो, अपनी दाढ़ी बढ़ाया करो, अपनी मुँचे कटाया करो, नबी ने फरमाया दाढ़ी बढ़ाओ, जब नबी ने हदबंदी नहीं की तुम कौन होते हो हदबंदी करने वाले, मैंने कहा बढ़ाना किसे कहते हैं, अलैहिस्सलाम को बंदा दाढ़ी मुंडाए हफ्ते बाद देखो तो दाढ़ी बड़ी होती है तो लोग कहते हैं तुम्हारी शेप बढ़ गई है, कि दाढ़ी रख तो नहीं ली, पता चला एक कोटा पढ़ने को भी तो बढ़नी कहते हैं, अब कितनी बढ़नी है, हदबंदी क्या है, कहते जी तुमने हदबंदी की है, जब नबी ने नहीं की तुम कौन होते हो हदबंदी करने वाले, मैंने कहा हम तो कुछ भी नहीं होते, मुझे ये बता ये जो मेरे पैगंबर की हदीस के अल्फाज हैं ये नबी से तूने खुद सुने हैं, कहते जी मैंने तो नहीं सुने, मैंने कहा मैंने सुने हैं, कहते आपने भी नहीं सुने, मैंने कहा हदीस के अल्फाज नबी से किसने सुने हैं, कहते जी पैगंबर
کے صحابی رضی اللہ عنہ نے سنے ہیں. میں نے کہا پھر اگر لفظ پیغمبر کے صحابی سے لیے تو مانا بھی پھر صحابی سے لے لو نا. کہتا ہے وہ کہاں لکھا ہے؟ میں نے کہا جس بخاری میں لفظ لکھے ہیں اسی بخاری میں مانا لکھا ہے. کتاب اللباس باب و تقریم الاسفار اٹھا کے دیکھو. پہلے حضرت صحابی عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ پیغمبر کے لفظ پیش کرتے ہیں خالق المشرکین وخیر اللہ وعف الشوارب. مشرکین کی مخالفت کرو, داڑھی بڑھایا کرو اور اونچے چٹایا کرو. آگے امام بخاری لکھتے ہیں وکان ابن عمر اذا حج ابی تمر قبض على لحیتی فما فضل اخذه. عبداللہ بن عمر مدینہ منورہ سے چلے مکہ مکرمہ پہنچے ہیں. حج یا عمرہ کیا, کافی دن گزر گئے. آج کی طرح تو عمرہ یا حج نہیں تھا, اچھے خاصے دن لگتے مکہ سے مدینہ منورہ پہنچنے پہ. کچھ اعمال وہاں عمرے حج پہ لگے ہیں. کہتے حج عمرے سے فارغ ہوئے کدھر دیکھے؟ عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ حج عمرے سے فارغ ہوتے اپنی داڑھی کو مٹھی میں لیتے. فما فضل اخذه جو مٹھی سے بڑھ جاتی تراش لیتے. میں نے کہا ہم نے لفظ بھی صحابی سے لیے ہیں اور مانا بھی صحابی سے لیا ہے. اگر لفظ صحابی سے لے کے مانا صحابی سے لو تو داڑھی مٹھی بنتی ہے. لفظ صحابی سے لے کے مانا وہابی سے لو تو ناف سے نیچے تک جاتی ہے. میں نے کہا لفظ صحابی سے اور مانا صحابی کا مجھے مبارک, لفظ صحابی سے اور مانا صحابی کا تجھے. نبی نمائندہ خدا ہے اور صحابی نمائندہ ہے. بولو نبی نمائندہ خدا ہے, صحابی نمائندہ مصطفیٰ ہے. ہم کتنے نازک مزاج ہوتے ہیں, میرے ڈیڑھ دو گھنٹے کے بیان میں ہلکا سا لفظ شخص آ جائے نا تو بادل کو ایسے چہرے سر ہو جاتے ہیں. اتنا لفظ پورے دو گھنٹے کے بیان میں پانی پھیر دیں گے, یہ چھوٹا لفظ کیوں آیا ہے؟ آپ اتنے نازک مزاج نہ بنا کرو. جن کے ہمارا واسطہ ہے تمہیں ان کا اندازہ ہی نہیں ہے. اللہ میں بات سمجھی کہ تم کی کتاب نمائے. میں بنوری ٹاؤن میں پچھلے سال ڈیڑھ سال قبل گیا, لنکا میں نے واسطہ ڈاکٹر عبدالرزاق سکندر صاحب کو میں نے معراج معراج ربانی غیر مقلد کو سنایا تو کہتے ہیں یا ہوتا میں اس کو لاٹھی مارتا ایسے گرم ہو گئے. میں نے ایک کے لیے آپ لاٹھی مارنے پر آ گئے, میں دوبارہ دیکھتا ہوں اور میں بالکل بولتا ہوں. آپ کہتے ہیں بول سخت ہے, بتائیں بولنا سخت ہے لاٹھی مارنا سخت ہے؟ میں نے کہا ہمارا سب دیکھیں ہم کس طرح برداشت کر کے پھرتے ہیں. آپ یقین فرمائیں میں سعودیہ گیا اور سعودی عرب میں جو پاکستان کا سفیر تھا شیخ عمر زید یوسف عمر زید بدل گیا, عمر یوسف زید بدل گیا کیونکہ اس کا تعلق براہ راست ڈرائیونگ سے تھا. میں نے وہاں سے فون کر آیا ایک خاص عالم سے میرے ملنا ہے. میں نے آج اس کے پاس گیا, وہ خاص قضیہ چل رہا تھا جو غیر مقلدین کی تبلیغ کے خلاف دعوت ہے, اس میں ملنا چاہ رہا تھا. میں اس کے گھر گیا, میں نے کہا ذرا کلپس دیکھو اور تبلیغ جماعت کی گالیاں سو رجوع نے دی ہیں. میں نے جب پانچ کلپس دکھائے نا یقین اتنا غصے ہوا مجھے, اس نے اس کو گالی دی. وہ تو میں نقل نہیں کرتا کیونکہ سفیر تھا لیکن دادا پٹھان, اس نے پہلے گالی دی پر گالی دے کر کہہ رہتا ہے اس کو تو قتل کر دینا چاہیے. میں نے کہا دیکھو تم تبلیغ جماعت والے بھی ہو اور تم سفیر بھی ہو, ایک کلپ سنا اور تم اتنا غصہ چڑھا. میں روزانہ کتنے گھنٹہ سنتا ہوں, میں پھر بھی کتنا آرام سے چلتا ہوں, پھر بھی تم کہتے ہو یہ بول سکتا ہے. تم نے چونکہ سنا نہیں ہے اس لیے تم بہت کرم ہو, اگر سن لو تم ہم سے بھی چار قدم آگے چلو. میں نے کہا نبی نمائندہ خدا اور صحابی نمائندہ ہے, نبی نمائندہ خدا اور صحابی نمائندہ ہے. میں ذرا بات سمیٹ کر ایک دو نقطے بیان کرنے لگا ہوں, ذرا اس پہ توجہ رکھے. اب دلیل سے بات نہ چلے کہ غیر مقلد یہ کہنے لگا اور یہ ہم تو امام کے پیچھے فاتحہ پڑھتے ہیں تم نہیں پڑھتے. توجہ, اب جو جملہ گیا پورا طنز کرنے لگا اور سجے کے کہنے لگا یہ جی حنفیوں کو دیکھو کہ مسجد میں آئے ہیں نماز پڑھنے کے لیے آئے, اللہ سے مانگنے کے لیے آئے ہیں اور خدا سے مانگنے کے لیے آئے, بالکل چپ کھڑے ہیں. اللہ پوچھتا ہے کیوں آئے ہو؟ کہتا ہے اللہ مانگنے کے لیے. اللہ کہتا ہے بولتا کیوں نہیں ہے؟ کہتا ہے کہ امام سے ڈر لگتا ہے, میرا دل تو کرتا ہے مانگو لیکن ابو حنیفہ نے منع کیا. اللہ کہتا ہے دیکھو مجھ سے نہیں ڈرتا, امام سے ڈرتا ہے تو مانگ لے پھر بھی نہیں مانگتا. کہتے اسے تکلیف شرک کہتے ہیں, خدا سے ڈرتا نہیں ہے امام سے ڈرتا ہے اور نہیں بولتا. میں نے اس کا جواب دیتے ہوئے کہا, میں نے کہا میرا امام علم والا میرا امام عقل والا بھی ہے, تو نے بات کو سمجھا نہیں ہے. میرے امام ابو حنیفہ کا موقع بھی ہے, اللہ بہت بڑے ہیں اور ہم بہت چھوٹے ہیں. جب چھوٹے بڑے سے مانگنے کے لیے جائیں کبھی ایک ایک کر کے جاتے ہیں اور کبھی وفد بنا کے جاتے ہیں. جب یہ اکیلے اکیلے جائیں تو ہر کوئی بڑے سے بول کے مانگتا ہے اور جب وفد بن کے جاتے ہیں تو نمائندہ مانگتا ہے اور باقی تائید کرتے ہیں. تو میرے امام نے کہا جب اکیلے نماز پڑھو, تم اکیلے خدا سے مانگنے کے لیے گئے ہو تو ہر بندہ فاتحہ پڑھ کے مانگ لے, اور جب تم نے جماعت کی نماز پڑھی ہے تو مفت بنا کے گئے ہو. امام کو تم نے نمائندہ بنایا, وہ مانگتا رہے گا, تم آمین کہہ کے تائید کرتے رہے, تم آمین کہہ کے تائید کرتے رہنا. میں نے کہا دیکھو مسئلہ تو مشکل نہیں ہے نا. اچھا وہ دوسرا جب میں مسئلہ کرتا داڑھی والا, اس پہ بھی
نہیں سمجھے، نقطہ بھی ہے لطیفہ بھی ہے، نقطہ بھی اور لطیفہ، یہ نقطہ پلس لطیفہ ہے، نقطے کے معنی علمی بات ہے اور لطیفہ کے معنی تمہیں ہنسی آئے گی۔ غیر متعلق یہ کہنے لگا دیکھو جی ہم میں اور ان میں کیا فرق ہے، سینے کو دیکھو تو پاک ہے، وزیر ناف کو جگہ دیکھو تو نہ پاک ہے، سن لے سینہ دیکھو تو بولو وزیر ناف جگہ، ہم کہتے ہیں یہ وہ کہہ رہا تھا، کہتا ہے سینہ دیکھو نہ پاک، زیر ناف جگہ دیکھو تو نہ پاک ہے، اگر پاک جگہ پہ ہاتھ باندھو تو مسلک اہل حدیث بنتا ہے، نہ پاک جگہ پہ ہاتھ باندھو تو مسلک ناف دیوبند بنتا ہے۔ دیکھو کتنا گندا مذہب ہے۔ اب جو کچھ جانے لگا مجھے کیسٹ کے لیے تو میں نے جواب دیا، میں نے کہا اپنی دلیل پہ ذرا قائم رہنا، تو نے کہا یہ سینہ پاک ہے اور زیر ناف جگہ نہ پاک ہے، میں نے کہا ایک دائیں ہاتھ اور ایک بایاں ہاتھ ہے، اگر سینے پر ہاتھ باندھو تب بھی بایاں نیچے اور دایاں اوپر ہے، اگر ناف کے نیچے ہاتھ باندھو تب بھی بایاں نیچے اور دایاں اوپر ہے، ہاتھ سینے پر باندھو دائیں پھر بھی اوپر رہنا ہے، ہاتھ ناف کے نیچے باندھو تو دائیں پھر بھی اوپر رہنا ہے۔ پتا چلا کہ دائیں میں تو کوئی جھگڑا ہی نہیں ہے، جھگڑا تو بائیں ہاتھ میں ہے، اس کو کہاں رکھنا ہے؟ ہم نے کہا ناف کے نیچے رکھو، تم نے کہا سینے پر رکھو، ابھی تو خود کہہ رہا تھا کہ سینہ پاک ہے اور زیر ناف جگہ نہ پاک ہے، مجھے بتا یہ دایاں ہاتھ، یہ تو تھائی زیر ناف نہ پاک جگہ کے لیے، تو نے اس کو پاک جگہ پہ رکھا کیوں ہے؟ یہ بایاں ہاتھ تو تھائی زیر ناف نہ پاک جگہ کے لیے، تو نے اس کو پاک جگہ پہ رکھا کیوں ہے؟ اعتراض تیرے اوپر تھا، تو نے ہمارے اوپر چڑھ دیا۔ میں نے کہا یہ الٹا چور کوتوال کو نہ ڈانٹے، جو تمہارا اعتراض تمہارے اوپر اس کا جواب تمہارے کھاتے۔ پھر میں نے متون لطیفہ اور ظرافت کے جلسے پھر کہہ دیا، میں نے کہا چلو تم نے ڈلوسرا پھینکا، ہم نے جواب دے دیا، تیری طرف سے بات میں کرتا ہوں، پھر میرے سوال کا جواب تو بھی دے، کیا مطلب؟ میں نے کہا انہوں نے کہا جی سینہ پاک ہے، زیر ناف جگہ نہ پاک ہے، تو پھر اگر تم یوں کو ہو تو میں بھی تو کہہ سکتا ہوں، اگر پاک داڑھی کو پاک جگہ تک رکھو تو مسلک تہنا بنتا ہے، اور نہ پاک جگہ تک لے کر جاؤ تو مسلک اہل حدیث بنتا ہے۔ میں نے کہا جیسے تو نے کہا ویسے میں بھی کہہ دوں گا، اب پھر جب میں یہ بات کروں گا آپ نے کہنا مولانا گمن بہت سخت بولتا ہے، میں سخت نہیں بولا، میں تو دلی دلی کے جواب دیا، تو نبی نمائندہ خدا ہے، صحابی نمائندہ ہے، اور یہ نبی نمائندہ خدا اور صحابی نمائندہ ہے، خدا توجہ میرے نقطے پہ ذرا غور رکھنا، انبیاء کی تعداد کتنی ہے بولتے جاؤ، ایک لاکھ، صحابہ کی تعداد کتنی ہے ایک لاکھ چوبیس ہزار، دونوں کی تعداد ایک جیسی کیوں ہے؟ ذرا نقطے پہ غور کرنا، انبیاء کی تعداد بھی ایک لاکھ چوبیس ہزار، صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین کی تعداد بھی ایک لاکھ چوبیس ہزار، جو تعداد انبیاء کی ہے وہ تعداد صحابہ کی ہے، وجہ نبی نمائندہ خدا ہے، صحابی نمائندہ مصطفیٰ ہے، اللہ نے پیغمبر کو اعزاز دے دیا کہ نبی جتنے نمائندے میرے ہوں گے اتنے نمائندے تیرے ہوں گے، تجھ پہ نمائندگی میری ختم ہے، صحابہ پہ نمائندگی نبی کی ہے، تجھ پہ نمائندگی میری ختم ہے اور صحابہ پہ نمائندگی، صحابہ پہ نمائندگی تیری ختم ہے، ہم نے تجھے نمائندہ آخری بنا دیا، صحابی کو نمائندہ آخری تیرا بنا دیا۔ اگلا میرا جملہ سنا، میرے نقطے پہ غور کرنا، میں کبھی سازش کہتا ہوں تم نے دفاع صحابہ پہ مجھے سنا نہیں ہے، کبھی دفاع صحابہ میرے مستقل دلائل ہے تم نے سنا نہیں ہے، ہاں کبھی اس عنوان پہ جلسہ ہو پھر ہمارے نقطے آپ کی خدمت میں، میں آپ کی خدمت میں پیش ہوں۔ میں جملہ کے لیے توجہ رکھنا، میں نے کہا نبی نمائندہ ہے بولو نا، اور صحابی نمائندہ ہے مصطفیٰ، انبیاء کی تعداد ایک لاکھ چوبیس ہزار، صحابہ کی تعداد ایک لاکھ چوبیس ہزار، میں نے کہا جس قدر نمائندہ ہے خدا کی تعداد اس قدر نمائندہ ہے مصطفیٰ کی تعداد۔ میں ایک جملہ کہنے لگا، نبی کے آنے پہ، حضور کے آنے پہ نبوت ختم ہو جاتی ہے اور نبی کے جانے پہ صحابیت ختم ہو جاتی ہے، نبی کے آنے پہ، حضور کے آنے پہ نبوت ختم ہے اور حضور کے جانے پہ صحابیت ختم ہے، ان کے آنے پہ کسی اور کو نبی مانے ایمان نہیں رہتا، ان کے جانے پہ ان کے بعد صحابی مانے ایمان نہیں رہتا، ایمان کب رہے گا؟ اسے نمائندہ خدا آخری مان، انہیں نمائندہ مصطفیٰ آخری مان، نبی نمائندہ خدا ہے، صحابی نمائندہ ہے بولو نا، نبی نمائندہ خدا ہے، صحابی نمائندہ ہے مصطفیٰ ہے۔ میں تمہیں علمی نکتے دینے لگا، نبی معصوم ہوتا ہے، صحابی محفوظ ہوتا ہے، نبی صحابی، توجہ رکھنا، نبی معصوم ہوتا ہے، صحابی محفوظ ہوتا ہے، پہلے معصوم محفوظ کا معنی سمجھے، پھر میں نکتے پہ غور کرنا، معصوم ہونے کا معنی نبی سے اللہ گناہ ہونے دیتا نہیں ہے، صحابی کے محفوظ ہونے کا معنی اس سے گناہ ہو تو جاتا ہے لیکن اللہ اس کے نام اعمال میں باقی رہنے دیتا نہیں ہے، توجہ رکھنا، نبی معصوم ہے، خدا اس سے گناہ ہونے دیتا نہیں ہے، اور صحابی محفوظ ہے، اس
देता नहीं है, नबी अकेला मासूम है, सहाबी अकेला मासूम नहीं होता, नबी अकेला मासूम है, सहाबी अकेला हो तो मोमिन है, सहाबी अकेला हो तो हुज्जत है, सहाबी अकेला हो तो मियारे हक है, सहाबी अकेला हो तो आदिल है, सहाबी अकेला हो तो महफूज है, लेकिन जब सब सहाबा जमा हो जाए तो फिर नबी की तरह मासूम है। तवज्जो रखना, नबी अकेला मासूम, सहाबी अकेला मासूम नहीं है, लेकिन अकेला हो तो महफूज है, सारे जमा हो जाए तो नबी की तरह मासूम है। वजह यह है कि नबी अकेला नुमाइंदा खुदा होता है, ये सारे मिल के नुमाइंदा मुस्तफा होते हैं। नबी अकेला मासूम है, ये सारे जमा हो जाए तो फिर नबी की तरह मासूम है। मैं तुम्हें समझाने के लिए यूं कहता हूं, ये जुमला तुमने कई बार सुना लेकिन खतीबों से सुना है, ये जुमला अपने वकील से सुनना। खतीब कहता है जी नबी को चांद कहते हैं, सहाबा को सितारे कहते हैं। मैंने कहा इसको जरा अगली बात समझो, नबी को चांद कहते हैं, सहाबा को सितारे कहते हैं। नबी अकेला महफूज होता है, सहाबी अकेला महफूज होता है, जब जमा हो जाए तो नबी सहाबी लेकिन सहाबा नबी की तरह महफूज होते हैं। बचा नबी को चांद कहते हैं, सहाबा को सितारा कहते हैं, जब चांद बिखरता है तो फिर सितारे बनते हैं, और जब सितारे सिमटते हैं तो फिर चांद बनता है। नबूवत बिखरती है तो असहाब बनते हैं, असहाब सिमटते हैं तो नबूवत बनते हैं। इस वक्त बिखर जाए तो हिफाजत बनती है, हिफाजत सिमट जाए तो इस वक्त बनती है। मैं कह रहा था नबी मासूम है और सहाबी, बोलो ना, नबी मासूम है और सहाबी महफूज है। अल्लाह ने ये बात समझने की तौफीक अता फरमाए। मैं कभी मदारस में जाता हूँ, अभी ये दारुल कबीर वाला का 3 जुलाई को खत्म बुखारी है, बुलाया उन्होंने मुझे। मैं खत्म बुखारी पे जब एक मतलब बयान था, पहले मेरा बयान साथ में दारुल कबीर साहब का बयान था, ये 5 साल पहले की बात है। मौलाना ने मुझे देखा नहीं था, कभी मिले नहीं थे, बयान खत्म हुआ तो चला गया। बाद में इरशाद साहब से मौलाना तारिक जमील साहब ने पूछा, ये मौलवी कौन था? उन्होंने कहा जी वकील। हमने पूछा कौन था, क्या फरमाया? वकील। फिर मौलाना मजाक में कहा, हमने कहा मौलाना तारिक जमील दुनिया में बड़े बड़े हाशिर वाले मौजूद है, तुमने देखा नहीं, तुमने अपने अलावा सुना नहीं है, इसलिए तुम्हें पता नहीं है दुनिया में कैसे कैसे वकील मौजूद है। मैं जुमला कहने लगा था, मैं चला गया। बाद में मौलवी साहब फरमान लगे कि मेरे साथ की खिदमत जो होती है, उन्होंने कहा ये मुताला कब करते हैं, ये जो दलायल दे रहा है मुताला कब करता है? उन्होंने कहा सारी सच्ची बात ये है, हमने भी कभी नहीं देखा। आप मेरे साथ गाड़ी पे बैठ जाए ना, आप 10 दिन गाड़ी बैठते रहे, या तस्बीह या मोबाइल, या तस्बीह या मोबाइल, सब सच कहते हैं मुताला कब। मैंने कहा हमने मुताला किसे किया है? इस पर मैं हकीम उल उम्मत थानवी का जुमला नकल करता हूँ। हकीम उल उम्मत थानवी फरमाने लगे, हमने कुतुब तो कम पढ़ा है कि मैंने कुतुबीनी तो कम की है, कुतुबीनी ज्यादा की है। मैं तलबा से कहता हूँ, मुनादरे का कोर्स मैंने मुकम्मल नहीं किया, खानका का कोर्स मैंने मुकम्मल किया, लेकिन मुझे कोई भी नहीं कहता शुक्रिया, क्योंकि हमारे ऊपर गलबा कुछ रहा है ना, इसलिए कोई नहीं कहता ये छुट्टी है। मैंने खानकाह में 40 दिन पूरे लगाए और मुनाजरा मैंने 1 दिन भी नहीं किया। मुनाजरे का कोर्स बिल्कुल नहीं, खानकाह का कोर्स मुकम्मल है। अल्लाह हम सब से बात समझने की तौफीक अता फरमाए। मैं बात सिर्फ इसलिए कहता हूँ, जिस शोबे में भी दीन का काम करें अपने अकाबिर के साथ वाबस्ता रह के करें। अल्लाह मुझे और आपको बात समझने की तौफीक दे। मेरे आज का उनवान दिन में रह जाएगा ना, खुलासा पूरे बात का क्या, नबी नुमाइंदा है, खुदा साहबी नुमाइंदा है, मुस्तफा है, ये मेरा आज का अनुमान है। मैं आखिर में आपकी खिदमत को गुजारिश करूंगा, हमने इत्तेहाद सुन्नत वल जमात के प्लेटफार्म पे छोटा सा निज़ाम बनाया है, अगर आप उसको कबूल फरमा लेंगे आपको बहुत फ़ायदा होगा, हमें बहुत खुशी होगी। जो तलबात दौरा हदीस में हैं, यहाँ नहीं या और मदारस में आपके ताल्लुक वाले हैं, हम उन्हें कहते हैं कि साल एक साल दौरा हदीस के बाद हमारे पास लगाओ, आपको बहुत फ़ायदा होगा। मुनाजरा, खिताबत, हसूल हदीस, हसूल तफसीर, की तरकीब दी है, मैंने कोई कमी तो नहीं की ना, लेकिन मैं कहता हूँ साथ ये तरकीब भी चलाया करो कि दलायल बहुत जरूरी है। अल्लाह कसम मैं तुम्हें किस तरह बना रहा हूँ, मुझे बात समझ नहीं आती तुम कभी कैसी बात कहता है। अल्लाह कसम मैं 10 से बात कहता हूँ, साल साल लगाए बंदे रहते, 4 माह लगाए बंदे बदल रहे हैं। क्यों? हमने उनको वो रास्ता नहीं दिखाया जिससे उनका ईमान बचना था, वो तो दिखाया जिसको ईमान आना था, हमने वहां से दूर रखा तो लोग गलत होना शुरू हो गए। आप थोड़े थोड़े दलाल की फिजा चलाते रहोगे, कभी भी आपका बंदा इंशाल्लाह मेहनत इस पर आपने की बदलेगा नहीं। और जब तक वहां ना जाए, मैंने बड़ी खुशी से कहा था कि आप हर महीने हमारा फकीर महाना रिसाला है आप उसको लगवा लें, कोई महंगा रिसाला नहीं है, 15-20 रुपए का है, और 3 महीने बाद काफिल हक रिसाला निकलता है, आप उसको मुबालिया करें। 3 महीने बाद तो 20-25 रुपए को मुश्किल नहीं है यार,
बनाते आ रसूल में औरतों का एक माना साला है, बच्चों को मंगवा के दे दिया करें, आप इनको कह दें साले मंगवाएं और साधों का मुताला फरमाएं। अगर माना भी मुश्किल हो, मैंने बड़ी कोशिश की है किताबें मंगाएं, लेकिन मैं आप तक पहुंचाने में नाकाम रहा। मैं क्वेटे के दौरे पर था, किताबें वहाँ की बहुत बड़ी तादाद में थी, कुछ किताबें हमने यहाँ भेंटी कराई हैदराबाद पे, तो जैसे सबको आदत है आज देते हैं आज देते हैं आज देते हैं, वो चार दिन मिले मैंने एमरजेंसी किताबें लाहौर से मंगवा ली हैदराबाद के लिए, और मैंने ख्याल रखा तो आदत में इलाकों में किताबें आ जाएंगी और बयान के बाद हम बाहर से साथ लगा देंगे ताकि लोग इन किताबों को लें। वो किताबें चूंकि नहीं आ सकी, कहते हैं कल 9 बजे मिलेगी, अब पता नहीं कल 9 का मतलब क्या है, लेकिन उन्होंने फिलहाल हमें कल कह दिया। मैंने साथ ही मेरा किताबें वहाँ से मंगाओ, मैं आपसे गुजारिश करूँगा 2-3 किताबों की मैं नाम बता देता हूँ, आप इन किताबों को मंगवा लें। फिर पहले दी इस पाक हिरकत दाखिल की जैसा, फिर के बरेलवियत बाबू का दाखिल की जायजा, फिर के जमातुल मुस्लिम बाबू का दाखिल की जायजा। अगर ये हर बंदे का मिजाज ना हो, हर बंदा इस मिजाज का नहीं होता, तो फिर 2 किताबें जी नशीन फरमा लो। नंबर 1 गर्मियाँ आने वाली हैं, इसमें आले बातल कोर्सेस कराते हैं, अल्लाह के लिए हमारा कोर्स भी आप एक मरतबा पढ़ लें। कोर्स का नाम है सिराते मुस्तकीम, मर्दों के लिए अलग है खवातीन के लिए अलग है, और 40 दिन का कोर्स है, उसमें 5 सबक हैं, अकीदा मसला हदीस आयत और एक मशहूर दुआ। आप करवा के देखें, आपको अंदाजा होगा खवातीन में या मर्दों में अकीदे के बारे से कितनी बेदारी है। 4 दिन कबल मुफ्ती उमर बाबा शाह मंसूर ने ज़रब बड़ा मुफसर हमारे कोर्स पर तबसरा किया, आप जरा उसको पढ़ना, कितना जानदार कोर्स है। तो ये तो आप मंगवा सकते हैं कि नहीं, ये तो कोई मुश्किल नहीं है ना, आप यह कोर्स शुरू करवा दें, इमाम लोगों का बचना शुरू हो जाएगा। और मेरी एक किताब मंगवा लें, किताब का नाम है नमाज अहले सुन्नत वल जमात। ये किताब मैंने हरम मक्का के मुदर्रिस मौलाना मोहम्मद मक्की हिजाजी साहब के फरमाने पे लिखी है, मैं वहाँ पे गया तो मुझे फरमान लगे हमारे कुतुब नमाज में आई है लेकिन मुफसर है। एक किताब ऐसी पेश करो जो सल्फियत का दौर हो, नमाज शुरू करें हदीस, सलाम करें हदीस, क़य्यूम हदीस जमा करो। हमें उस पर 1.5 साल लगा है और किताब आ गई है। किताब का नाम क्या है? नमाज अहले सुन्नत वल जमात। ये एक एक किताब मंगवा लें, आप इसको अंदाज़ा होगा ये किताब कितनी कीमती और दलाल कितने बजरी हैं। और अगर इनसे आपका रब्ता कम हो तो मैं आपको गुजारिश करता हूँ आप एक टेलीफोन नंबर नोट फरमा लें, ये सबसे आसान काम है, फ़ोन करेंगे किताबों का ऑर्डर देंगे, किताबें आप तक पहुँचेंगी। मैं ये खुद की दावत इसलिए देता हूँ कि आप सामने पूरा हमारा काम आ जाए और आप उलझन ना हो। मैं अभी कश्मीर के दौरे पर था, एक साथी मुझे कहने लगा इस्लामाबाद से आपकी किताबें मिलती हैं, मुझे कहते हैं नहीं, कहते हैं कहाँ से मिलती हैं, मैंने कहा आपकी बैठक से मिलती है, मुझे कहते हैं हमारी बैठक से तो नहीं मिलती, मैंने कहा मिलती है तुम्हें पता नहीं, कहते हैं क्या मतलब, मैंने कहा तुम फोन करो हम डाकियों को देंगे वो तुम्हारी बैठक तक पहुँचा देंगे। तो इस्लामाबाद तुमने जरूर जाना है, घर बैठे डाकी से मंगवा लो। ये कितना आसान तरीका है इस दौर में।